Myself Mohammad Irshad. I am senior faculty in zoology working in CLC, Sika. Today I am going to discuss with you the biochem DTS number 2 held on 15th of February 2020. This is question number 1. Here we want to say that the alimentary canal is complete in which group of the animals? The alimentary canal is complete after platyhelminthes. After platyhelminthes, the group is Ascalmanthes. So Tinea is a platyhelminthes, it is not there. It is also platyhelminthes, it is not there. Planarians, it is platyhelminthes, it is also with the incomplete alimentary canal. Ye dono members, both are from phylum Ascalmanthes, jisme alimentary canal complete hoti hai. To apan pooch rahe hai, alimentary canal is complete in which group of animal? Ye hemichordate hai, aur ye helminth hai. To in dono mein alimentary canal complete hoti hai. Ye amphioxus hai. ये काइनोकोकस ग्रेन्युलोसस है. तो एम्फियोक्सस जो होता है वो एक यूरोकॉर्डेट सिफेलोकॉर्डेट है. ये काइनोकोकस ग्रेन्युलोसस एक हेलमिंथ है, प्लेटीहेलमिंथिस. तो एलिमेंट्री कैनाल इन दोनों में कंप्लीट हो जाए. नेक्स्ट, टोटिपोटेंट सेल्स, दीज आर द सेल्स विच कैन गिव राइज टू द एंटायर बॉडी ऑफ द न्यू एनिमल. सो दीज सेल्स आर इंटरस्टिशियल सेल्स इन केस ऑफ निडेरियंस. In case of sponges, we all have archaeocyte cells. So this is eusporangia, which is a sponge. And these cells, those cells, which are isolated, if they are kept, they can give rise to the entire new animal, archaeocyte cells. In human body, the coelom. What is coelom? Coelom is the cavity which is lined by mesoderm. Coelom is the cavity which is lined by mesoderm. So in our body, the mesoderm lined cavities are found around the lungs in the form of pleura, around the visceral organs in the form of peritoneum, or tisra jo hai wo hai heart ke bahar hai, pericardium. So ye fourth answer is ka, peritoneal cavity, pericardial cavity around the heart, and pleural cavity along the lungs. So this is the right answer. True metamerism can be best defined as the metamerism when it is seen in the organs derived from mesoderm. It is the correct definition. Ye sahi definition hai metamerism. Otherwise kya NCERT mein likh rakha hai ki jab segmentation andar se bhi dekhne ko mile body ke ya bahar se bhi dekhne ko mile, is tarah ke statement jo hote hain wo hamesha confusing aur wo is tarah ke statement hote hain. To exact jo definition hai metamerism ki wo ye ki jab ye mesodermally derived organs mein dikh jaye to ye true metamerism kehlata hai. For example in our body, or we can say in vertebrate body, for example in fishes, in amphibians, in reptiles. So muscles ke andar bhi metamerism hai, myotomes ke form mein hota hai. Vertebral column mein metamerism hai, vertebral column ke vertebra ke form mein hota hai. To ye mesodermally derived structures ke naam hai. Vertebral column ke vertebra ho gaya, muscles ho gaye, sare mesodermally derived structure hai. In case of earthworm, leeches, ye jo jitne bhi animals hain inke andar bhi jo segmentation hai wo mesodermally derived structures mein dekha jata hai. To the correct answer is the one, number one. In which of the following animals sexual dimorphism? What is sexual dimorphism? When we can differentiate the sex of the animal by just seeing its outer features or external features, that is known as true sexual dimorphism. So ab ye jo char examples hain, Pyla is a mollusk, yahan pe sexual dimorphism nahi hota. Ankylostoma, ye ek Ascalmanthes ka member hai, aur yahan par kya hota, the male is little bit shorter than female. So clear cut sexual dimorphism, ye Ankylostoma duodenale. It is a member of phylum Ascalmanthes. Amphioxus mein nahi hota sexual dimorphism, Asterias mein sexual dimorphism, although sexes are separate, but sexual dimorphism is well marked in Ankylostoma, which is a member of phylum Ascalmanthes. Next, radial symmetry. Now what is radial symmetry? Suppose this is a sea anemone. These are the tentacles of sea anemone. Now this body, if it is cut like this and if it is cut like this, this is radial symmetry. Now this organism, which is a sedentary organism, I am drawing another example. Suppose this is a jellyfish, it is also a cnidarian. I am drawing a diagram of, say for example, starfish. This is also radially symmetrical. So this radial symmetry is helpful in detecting
the any sort of information which is present in the surroundings. This is the biggest advantage of radial symmetry. The animal can sense any of the information, whether it is the availability of prey, availability of predator, whatever it is there, it is clearly seen easily in the radial symmetry. It does not help in sexual reproduction, it does not help in anchorage, it does not help in locomotion. It helps in detecting the prey in the surrounding. So this is the right answer. Next, echinoderms are kept in the top hierarchy among the invertebrates because of. Now we have got echinoderms which does not have respiratory system, well developed respiratory system bhi nahi hota, circulatory system bhi nahi hota, excretory system bhi nahi hota, phir bhi it is kept on the top hierarchy among the all invertebrates. Why? Because of the present of anterocoelom. Coelom, it is just like our coelom, means the chordates, they have got similar type of coelom which comes in this category, anterocoelomate. So anterocoelom hona apne aap mein ek advanced feature mana jata hai. Aur isko jab aap animal ki taxonomic hierarchy tay karte ho to isko top priority pe apan rakhte hain ki coelom kis tarah se develop hoti hai. To apan kya dekhte hain ki echinoderms ho gaya, hemichordates ho gaya aur sare chordates, in sab animals ke andar jo coelom hoti hai wo anterocoelic type ki hoti hai. That is why this phylum is kept in the top hierarchy among the invertebrates, presence of anterocoelom. The biggest advantage of metamerism. Now the metamerism apan ne abhi dekha ki segmentation of the body, body jab segmented hai, aur segmentation kab dekhe ja rahe hain, jab wo mesodermally derived structures mein segmentation ho to wo true metamerism kehlata hai. Ab jaise apan isme char option hai, it makes the body segmented, bilkul theek baat hai. लेकिन अपन क्या पूछ रहे हैं, बिगेस्ट एडवांटेज, एडवांटेज क्या है इसका? ये तो बात ठीक है, सेगमेंटेड हो जाता है बॉडी, इट मेक्स द बॉडी फ्लेक्सिबल एंड हेल्प्स इन लोकोमोशन. ये सबसे बड़ी एडवांटेज है. ये बॉडी मेरा है, ये झुक गया, ये बिकॉज ऑफ द वर्टिब्रल कॉलम. द वर्टिब्रल कॉलम इट इज सेगमेंटेड एंड इट इज मेड अप ऑफ वर्टिब्रे, विच इज अ ट्रू एग्जाम्पल ऑफ मेटामेरिज्म. बॉडी को फ्लेक्सिबल बना देता है, लोकोमोशन में हेल्प करता है, ये मेटामेरिज्म का एडवांटेज है. सिमेट्रिकल इससे नहीं होती, सिमेट्रिकल इट मेक्स द बॉडी सिमेट्रिकल, ये कोई इसका एडवांटेज नहीं है. हालांकि जितने भी मेटामेरिकली सेगमेंटेड एनिमल हैं वो सब बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं, लेकिन ये इसका कोई एडवांटेज नहीं कह सकते आप. बॉडी स्ट्रीमलाइंड हो गया, इसमें भी मेटामेरिज्म का कोई लेना देना नहीं है. तो अपन पूछ रहे हैं एडवांटेज, तो एडवांटेज क्या हो गया, इट मेक्स द बॉडी फ्लेक्सीबल एंड हेल्प्स इन लोकोमोशन. द डिप्लोब्लास्टिक एनिमल शोज, डिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स कौन होते हैं, टीनोफोर्स एंड निडेरियंस. अब इनमें क्या होता है, इनमें सीलोम नहीं होती, फोर्थ ऑप्शन तो वैसे ही क्रॉस हो गया. माउथ और एनस सेपरेट ओपनिंग नहीं होते क्योंकि सिर्फ एक ओपनिंग होती है, ये भी क्रॉस हो गया. ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान होता है इनके अंदर. ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान का मतलब क्या है कि देर इज ओनली वन ओपनिंग इन द बॉडी विच सर्व्स द पर्पस ऑफ बोथ माउथ एज वेल एज एनस. ये है ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान. एंट्री का भी एक ही जगह, एग्जिट का भी एक ही जगह, इट इज नोन एज ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान. सो दिस इज द राइट आंसर. डिप्लोब्लास्टिक एनिमल में कौन कौन आ गए, अगेन आई एम रिमाइंडिंग यू, निडेरियंस एज वेल एज टीनोफोर्स. उनके अंदर ये देखा जाता है. द सीलोम विच डेवलप्स बाय स्प्लिटिंग ऑफ मेसोडर्म इज कॉल्ड एज, इट इज नोन एज साइजोसीलोम. नाउ आई एम जस्ट गोइंग टू एक्सप्लेन यू दैट हाउ इट इज फॉर्म. सपोज दिस इज द आउटर मोस्ट लेयर कॉल्ड एक्टोडर्म, दिस इज द इनर लेयर कॉल्ड एंडोडर्म, दिस इज एंडोडर्म. ओके, नाउ दिस इज द कैविटी जो कि फ्यूचर में मेसोडर्म से लाइन होनी है. ये सेल यहां से स्प्लिट होना शुरू करेंगी और ये पूरे में जाके पूरी कैविटी को इस तरह से लाइन कर लेंगी. ये है स्प्लिटिंग एंड दिस इज सीलोम और ये प्रोसेस कहलाता है मेसोडर्मल स्प्लिटिंग. और ये इस तरह से बनी हुई सीलोम किस में होती है, दिस इज फाउंड इन एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा एंड मोलस्का. ओके, नेक्स्ट, सेल एग्रीगेट बॉडी प्लान.
ऐसा बॉडी प्लान जिसमें सेल्स सिर्फ इकट्ठी हो गई, एक जगह कलेक्ट हो गई हों, ये कहलाता है सेल एग्रीगेट बॉडी प्लान। इस तरह का बॉडी प्लान सिर्फ और सिर्फ किसमें है, एनिमल किंगडम में, स्पॉन्जेस। एंड दिस इज द ट्रू एग्जाम्पल साइफा, इट इज ए स्पॉन्ज, मेंबर ऑफ फाइलम पॉरीफेरा, इट इज ए पॉरीफेरन एनिमल। So the correct answer is this is cnidarian, this is helminth platyhelminthes, this belong to Ascaris, ये Ascalminthes का member है। तो यहाँ पर पूरी elementary canal है, tube within tube body plan है, यहाँ पर भी कैसा है blind sac body plan है, यहाँ पर भी blind sac body plan है cnidarian के अंदर, यहाँ पर cell aggregate body plan है sponges के अंदर। So this is the right answer one। Next, सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म अमंग द फॉलोइंग इनवर्टिब्रेट्स इज प्रेजेंट इन। अब सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म प्लेटिहेलमिंथीज में नहीं होता, सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म क्रस्टेशियंस में भी नहीं होता, वेल मार्क नहीं, मींस वी कैन नॉट डिफरेंशिएट द एनिमल जस्ट बाय व्यूइंग इट्स मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स, इकाइनोडर्म्स में बिल्कुल ही नहीं होता। तो किसमें होता है, इन एस्केलमेंथीज, द मेल इज शॉर्टर एज कंपेयर टू फीमेल, ये एक यूनिक फीचर है एस्केलमेंथ। सो दिस इज द राइट आंसर, मेल इज शॉर्टर देन फीमेल, पोस्टीरियर एंड कर्व्ड होता है उसका। नेक्स्ट, मेंटल कैविटी इन मोलस्क इज द कैविटी बिटवीन। अब देखिए मेंटल, मान लीजिए एक ये यूनियो है, दिस इज ए मसल, दिस इज ए यूनियो। अब जैसे ही आप इस शेल को अनकवर करेंगे तो ये बॉडी इसका इस तरह से ओपन हो जाएगा, मसल का बॉडी, ये अपन ने इसको ऊपर कर दिया। अब इसके अंदर ये एक थिक स्किन का फोल्ड है, ये कहलाता है मेंटल, ये कहलाता है मेंटल। अब ये कह रहे हैं मेंटल कैविटी, मेंटल कैविटी कहाँ होती है, ये मेंटल कैविटी होती है सबसे बाहर तो हो गया शेल, शेल और विसरल मास, शेल और विसरल मास, विसरल का मास का मतलब है यहां पे जितने भी विसरल ऑर्गन्स हैं, दीज आर विसरल ऑर्गन्स। अब इन विसरल ऑर्गन्स की लोकेशन जो है वो कहां है, वो इस मेंटल के अंदर होती है, इनसाइड द मेंटल। अब हेड एंड फुट के बीच में ये नहीं हो सकती, शेल और मेंटल के बीच में नहीं हो सकती, तो ये कहां होती है, ये होती है विसरल मास एंड मेंटल। तो आंसर इज वन, विसरल मास एंड मेंटल, इनके बीच की जो कैविटी है ये कहलाती है मेंटल कैविटी। विसरल मास ये सारा हो गया, ये मेंटल हो गई, इस कैविटी को अपन कहेंगे मेंटल कैविटी। नेक्स्ट, प्रोटोजोन सॉरी निडोसाइट इज द अनदर नेम। देखिए ये बड़ा टिपिकल क्वेश्चन है जो कि कंफ्यूज करता है स्टूडेंट्स को अक्सर करके। इसमें मैं एक ही बात कहना चाहूँगा कि ये जो सेल है जो आपके एनसीईआरटी में डायग्राम दिया हुआ है इस तरह का, ये की लैसो है इसमें, बाकी इस तरह से ये एक रफ स्केच, ये एक सेल है, ये इसका न्यूक्लियस होता है इस जगह। अब इस सेल का नाम है निडोसाइट इज द अनदर नेम ऑफ, ये निडोब्लास्ट सेल है, ये निडोब्लास्ट सेल है। कोलोब्लास्ट सेल किसमें होती है, ये प्रेजेंट होती है फाइलम टीनोफोरा में। निमेटोसाइट, ये निमेटोसाइट है, ये निमेटोसाइट इसके अंदर मिलेगा आपको। स्टिंगिंग कैप्सूल, ये स्टिंगिंग कैप्सूल इस सेल के अंदर मिलेगा। तो अपने पास में सही ऑप्शन क्या आ गया, निडोब्लास्ट सेल्स, दिस इज द राइट आंसर। नेक्स्ट, प्रोटोजोन्स आर क्लासिफाइड। प्रोटोजोआ को क्लासिफाई करने का जो क्राइटेरिया है वो क्या है, ये है इनका मोड्स ऑफ रिप्रोडक्शन, ये नहीं हो सकता, लोकोमोटरी स्ट्रक्चर है, जैसे अपन कहते हैं एक है सार्कोडिना, सार्कोडिना ये सूडोपोडिया से लोकोमोशन हो गया, एक है सीलिएटा, यहां पे सीलिया से लोकोमोशन हो गया, एक है फ्लैजिलेटा, यहां पे फ्लैजिला की हेल्प से लोकोमोशन हो गया, और एक है कौन सा,
स्पोरोजोआ, जहां पे ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, स्पोर लाइक स्टेज आ जाती है लाइफ में, लोकोमोटरी ऑर्गन यहां पे नहीं होता। तो ये क्राइटेरिया ऑफ क्लासिफिकेशन है लोकोमोटरी स्ट्रक्चर्स, जिस बेसिस पे प्रोटोजोआ को क्लासिफाई किया गया। नेक्स्ट, ट्रिप्नोसोमा गैम्बियंस, ये ट्रिप्नोसोमा है, ये जिससे अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस नाम का एक डिजीज है वो हो जाता है, ये इसका फ्लैजिला है। सो इट इज ए फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन, इट कॉजेज अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस। नेक्स्ट, कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल। अब देखो कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल का जो फंक्शन है वो क्या है, इट हेल्प्स इन ऑस्मोरेगुलेशन। अब जैसे यहां पे नाम लिख रखा है फ्रेश वाटर सार्कोडिन, मैरीन सार्कोडिन, स्पोरोजोन। स्पोरोजोन कैसे होते हैं, दे आर ऑल एंडोपैरासाइट, जहां पे ऑस्मोरेगुलेशन की जरूरत नहीं के बराबर होती है। पैरासिटिक फ्लैजिलेट्स, पैरासिटिक फ्लैजिलेट्स ये भी पैरासाइट है, इनमें भी एंडोपैरासाइट होने की वजह से कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल की जरूरत नहीं होती। तो कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल किसमें चाहिए, जहां पे सराउंडिंग एनवायरमेंट से कंटिन्यूअसली पानी एंटर कर रहा हो बॉडी के अंदर, उस पानी को एक्सपेल करने के लिए ये कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल का काम होता है। दिस इज द फंक्शन, इट हेल्प्स इन ऑस्मोरेगुलेशन। मैरीन सार्कोडिन्स में क्या होता है, इनके पास में उल्टा चैलेंज होता है कि दे हैव टू कंजर्व द वाटर, नहीं तो पानी का लॉस हो जाएगा बॉडी से, तो वहां पर ही कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल नहीं होती। तो कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल इज ए फीचर ऑफ फ्रेश वाटर सार्कोडिन्स, जिसमें अपन किसको कह देते हैं, अमीबा। थर्ड आंसर इज द राइट। नेक्स्ट, स्पॉनिंग। स्पॉनिंग का मतलब होता है रिलीजिंग ऑफ एग्स एंड स्पर्म इन सराउंडिंग वाटर बाय एक्वेटिक और सेमी एक्वेटिक एनिमल। एक्वेटिक आप सब जानते हैं, फिशेस हैं, इनवर्टिब्रेट्स हैं। सेमी एक्वेटिक में कौन आ गया, एम्फीबिया। इनके अंदर ये स्पॉनिंग, स्पॉनिंग का मतलब है रिलीजिंग ऑफ गैमीट्स इन द सराउंडिंग वाटर, अदरवाइज ये सारे स्टेटमेंट इनकम्प्लीट है। एक्ट ऑफ डिपॉजिट एक्ट बाय सेमी एक्वेटिक एनिमल, ये भी गलत स्टेटमेंट है, पूरा सही नहीं है। ये दोनों स्टेटमेंट भी इनकम्प्लीट है, ये पहला तो बिल्कुल ही गलत है। सो दिस इज द राइट आंसर। नेक्स्ट, इन ए कॉर्डेट बॉडी द मेटाबॉलिज्म कैन बी ऑब्जर्व एज अर्ली एज। मेटाबॉलिज्म एक ऐसा फिनोमेना है जो कि एम्ब्रियोनिक लाइफ से देखा जा सकता है इन द फॉर्म ऑफ सोमाइट्स, जैसे अपना एम्ब्रियो है। अब ये सोमाइट्स, ये मेटाबॉलिज्म शो करता है, दीज आर द सेगमेंट्स, एम्ब्रियोनिक लाइफ से वी कैन सी इट। चाइल्डहुड में नहीं है प्यूबर्टी, सबसे जल्दी देखा जा सकता है एम्ब्रियोनिक लाइफ से। आंसर इज वन। नेक्स्ट, नोटोकॉर्ड इज डिराइव्ड फ्रॉम। नोटोकॉर्ड इज ए मेसोडर्मली डिराइव्ड स्ट्रक्चर फाउंड बिटवीन एलिमेंट्री कैनाल एंड नर्व कॉर्ड। ये डेफिनेशन आपको याद रखनी है। नोटोकॉर्ड ये क्या है, मेसोडर्म से बना हुआ स्ट्रक्चर है जो कि कहां एग्जिस्ट करता है, एलिमेंट्री कैनाल और नर्व कॉर्ड के बीच में। मेसोडर्म से बना हुआ नर्व कॉर्ड और वर्टिब्रल कॉलम के बीच में नहीं होता है, एंडोडर्म से बना हुआ नहीं होता, एक्टोडर्म से बना हुआ नहीं होता, तो ये किससे बनता है, मेसोडर्म से। नेक्स्ट, द करेक्ट डिस्क्रिप्शन ऑफ पोरीफेरन इज द प्रेजेंस ऑफ। तो पोरीफेरन्स के अंदर देखो क्या क्या फीचर है, बड़ा एक अच्छा क्वेश्चन है। सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, यस। मोस्टली एसिमेट्रिकल, यस। ट्यूलिप डिप्लोब्लास्टिक नहीं होते, सिंगल लेयर से बना हुआ ऑर्गेनिज्म है, ये ट्यूलिप डिप्लोब्लास्टिक गलत हो जाता है इसमें। पैरागैस्ट्रिक कैविटी, यस। एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन, ये नहीं होता इसके अंदर, इंट्रा सेलुलर होता है। थर्ड देखिए, हर्माफ्रोडाइट, मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स यानी कि गेमिट्स एक में ही बनते हैं, सही है। फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, इसलिए ये भी गलत होगा, एक्सटर्नल नहीं होता। फोर देखिए आप, क्वेनोडर्म प्रेजेंट होती है, इनर बॉडी लेयर है क्वेनोडर्म, इंट्रा सेलुलर डाइजेशन है, ये भी ठीक है, और फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, गेमिट्स ट्रांसफर हो जाते हैं एक स्पर्म से दूसरे स्पर्म के बॉडी में। तो करेक्ट आंसर क्या हो गया, फोर। नेक्स्ट, मैच द फॉलोइंग एनिमल्स साइंटिफिक नेम विद देयर कॉमन नेम्स। तो ये यूप्लेक्टेला है,
इसका कॉमन नेम है वीनस फ्लावर बास्केट, हर्डमानिया, ये कहलाते हैं सी स्क्विड, फवारे हैं। इनका बॉडी इस तरह का है, बॉडी में दो ओपनिंग्स हैं, एक ओपनिंग से पानी एंटर करता है, दूसरे से ये एक्सपेल किया जाता है। तो ये एक स्क्विड की तरह नजर आता है, दैट इज व्हाई इट इज नोन एज सी स्क्विड। होलोथुरियन है, ये कहलाते हैं सी कुकुम्बर्स, ये खीरा ककड़ी की तरह से है, इट इज लाइक दिस, होलोथुरिया सी कुकुम्बर। देन पिनेट्यूला, इट लुक्स लाइक ए पेन, जस्ट लाइक दिस। ये इस तरह का एक पिनेट्यूला होता है, सो इट इज नोन एज सी पैन। अब आप इसको मैच करा लीजिए, फर्स्ट का हो गया बी, सेकंड का हो गया डी, थर्ड का हो गया वन ए, और फोर्थ का है सी, सो थर्ड इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट, रेडियल सिमेट्री इज नॉट ऑब्जर्व्ड। रेडियल सिमेट्री ल्यूकोसोलेनिया में, जेलीफिशेज में, सी कुकुम्बर और स्पॉन्जिला। ये स्पंज है, देखिए ये भी स्पंज है, इट इज विद रेडियल सिमेट्री। जेलीफिशेज आर ऑलवेज रेडियल, सी कुकुम्बर्स दे आर ऑल्सो रेडियल, तो बचा क्या, ये है इस सिमेट्री का, तो आंसर इज स्पॉन्जिला, फोर्थ, नॉट ऑब्जर्व्ड इन। तो स्पॉन्जिला एसिमेट्रिकल होता है, बाकी सब में रेडियल सिमेट्री होती है। नेक्स्ट, एंटीरोसिलिक बॉडी कैविटी, एंटीरोसिलिक सीलोम है, एंटीरोसिलिक सीलोम ड्यूटीरोस्टोम्स का फीचर है। जितने भी बायलेटिकल सिमेट्रिकल एनिमल है उनमें नहीं मिलेगी, क्योंकि बायलेटरल सिमेट्री तो प्लेटियल मेंथी से स्टार्ट हो जाती है, तो यहाँ पे नहीं मिलेगी, ये सब में नहीं मिलेगी, है ना। डिप्लोब्लास्टिक में तो बिल्कुल ही नहीं मिलेगी। प्रोटोस्टोम्स दीज आर सिंपल प्रिमेटिव एनिमल्स, तो यहाँ पर भी नहीं है। तो ड्यूटीरोस्टोम्स दे इंक्लूड्स विच ग्रुप ऑफ एनिमल्स, दे इंक्लूड्स इकाइनोडर्म्स, हेमिकॉर्डेटा, एंड ऑल कॉर्डेट्स, ये ड्यूटीरोस्टोम्स। नेक्स्ट, बायलेटरल सिमेट्रिकल एनिमल्स, साइकन, टीनिया सोलियम, होलोथुरिया, ये रेडियल सिमेट्री हो गया इकाइनोडर्म में। बायलेटरल सिमेट्रिकल, ये या तो रेडियल या ए सिमेट्रिकल। फेसियोला, हिपेटिका, प्लेटियल मेंथिस, बायोलेटरली सिमेट्रिकल। एस्केरिस, बायोलेटरली सिमेट्रिकल। एंटीडॉन, अगेन रेडियली सिमेट्रिकल। एंकिलोस्टोमा, एस्केलमेंथिस। फेरिटिमा, एनेलिडा। काइटन, मोलस्का। डुगेसिया, प्लेटियल मेंथिस। एस्थेरियास, इकाइनोडर्म, रेडियल सिमेट्री। एसिडिया, ये हेमिकॉर्डेट, उसमें आ जाता यूरोकॉर्डेट। तो इकाइनोडर्म कभी भी बायलेटरली सिमेट्रिकल नहीं है एडल्ट स्टेज में, सो अपन पूछ रहे हैं बायलेटरली सिमेट्रिकल एनिमल्स, तो राइट आंसर इज एंकिलोस्टोमा, फेरिटिमा एज वेल एज काइटन, थर्ड आंसर इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट, इनकरेक्ट स्टेटमेंट ढूंढना, फाइंड आउट द इनकरेक्ट स्टेटमेंट। प्रॉन हैज टू पेयर्स ऑफ एंटीने, इट इज एब्सोल्युटली करेक्ट। मोलस्कार, प्रोटोस्टोमियंस, करेक्ट। एंड साइजोसिलोमेट, इट इज करेक्ट। प्रेजेंस ऑफ कैल्केरियस एंडोस्केलेटन इन इकाइनोडर्म्स, यस। ऑल इकाइनोडर्म्स हैव 5 or 10 arms, इट इज इनकरेक्ट, बिकॉज यू कैन सी दिस इज होलोथुरिया, इट डज नॉट हैव 5 or 10 arms। यू कैन सी सी अर्चिन, इट डज नॉट हैव 5 or 10 arms। So this statement is partially correct. So answer is fourth. Next, nuclear dimorphism. ये show करते हैं ciliates, जैसे paramecium में sleeper animalcule. Here we have got one macronucleus, one micronucleus. Macronucleus controls the metabolic activities, and micronucleus controls the sexual reproduction or asexual reproduction. So this is the feature of ciliates, a paramecium.
यहाँ पे वी कैन सी दिस फीचर ऑफ न्यूक्लियर डायमॉर्फिज्म. देर आर टू टाइप ऑफ द न्यूक्लियस. सो करेक्ट आंसर इज सेकेंड. नेक्स्ट, ए पॉलिप इज ए एंड मेडूसा आर. पॉलिप्स कैसे होते हैं? पॉलिप एसेक्सुअल होते हैं, सीडेंट्री होते हैं, और कैसे होते हैं? एक्वेटिक फॉर्म तो दोनों ही है, मेडूसा भी है, लेकिन रिप्रोडक्शन होता है एसेक्सुअल. अब पॉलिप इज एसेक्सुअल, करेक्ट, मोटाइल नहीं होता. एसेक्सुअल होता है, सेसाइल होता है, बिल्कुल सही है. एंड मेडूसा कैसा होता है? सेक्सुअल होता है और मोटाइल होता है. तो ये स्टेटमेंट सही हो गया. जैसे जेली फिशेज हैं, ये जेली फिशेज कैसी हैं? मोटाइल हो गई, ये मोटाइल हो गई. ये हाइड्रा है, ये पॉलिप हो गया. हाइड्रा के अंदर ये टेंटिकल्स हैं, तो ये पॉलिपॉइड स्टेज आ गई. तो ये कैसा है? ये इसका एसेक्सुअल रिप्रेजेंटेशन है, ये इसका सेक्सुअल रिप्रेजेंटेशन. सेकेंड आंसर इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग एनिमल इज नॉट ए लिविंग फॉसिल. तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी मस्ट नो व्हाट इज द लिविंग फॉसिल. लिविंग फॉसिल इज द ऑर्गेनिज्म विच डज नॉट हैज गॉन एनी मेजर इवोल्यूशनरी चेंज सिंस द टाइम ऑफ इट्स ओरिजिन. उस एनिमल के ओरिजिन से लेके आज तक उसमें कोई इवोल्यूशनरी चेंज अगर नहीं आते तो वो एनिमल लिविंग फॉसिल की कैटेगरी में आ जाता. ये इसकी डेफिनेशन है. अब ये एक्सटिंक्ट है, दिस इज ए एक्सटिंक्ट ऑर्गेनिज्म. सो इट इज ए कनेक्टिंग लिंक बिटवीन एम्फीबिया एंड रेप्टिलिया एंड इट इज ए मिसिंग लिंक. कनेक्टिंग लिंक के साथ साथ कैसा हो गया? मिसिंग लिंक हो गया बिकॉज इट इज एन एक्सटिंक्ट. तो लिविंग फॉसिल, ये लिविंग है, ये लिविंग है, ये भी लिविंग है, ठीक है. अब ये पूछ रहा है नॉट ए लिविंग फॉसिल, तो ये एक्सटिंक्ट हो गया, ये मिसिंग लिंक है. सीमा और लिविंग फॉसिल नहीं है, ये एक्सटिंक्ट है. तो आंसर इज फोर. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग ऑप्शन इज द करेक्ट मैचिंग सेट ऑफ फाइलामेंट्स. थ्री एग्जांपल्स. देखिए मोलस्का में स्क्विड्स इंक्लूड होते हैं, स्क्विड्स जायंट्स होते हैं, मैरीन होते हैं, और ये व्हेल का फूड होता है. स्नेल्स, दे आर ऑल्सो मोलस्क. शिप फॉर्म, ये है टेरिडो, ये मोलस्क है. ये क्या है? ये एक मोलस्क है. पोरीफेरा में पुर्तगीज मैन ऑफ वॉर, ये सारे गलत है. ये सारे कॉम्बिनेशन, सी एनिमो निडेरियन होता है. इकैनोडर्मेटा में सी स्क्वेट नहीं इंक्लूड होता. ये सारे ऑप्शन इनकरेक्ट है, फर्स्ट ऑप्शन सिर्फ करेक्ट है. नेक्स्ट, ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स आर एनिमल्स प्राइमरीली हैव. ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स जो होते हैं, जिसमें अपन कहां से स्टार्ट करते हैं? प्लेटीहेलमिंथीज. प्लेटीहेलमिंथीज से लेके कहां तक? कॉर्डेट्स तक. दीज आर ऑल ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स. तो दे ऑल हैव बेसिकली सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म सब में नहीं है, पावर ऑफ रीजनरेशन सब में नहीं है. तो क्या है? इट इज ओनली एंड ओनली bilateral symmetry which is being displayed by all the animals by and large. Metabolically segmented sab nahi hote, regeneration ki power nahi hoti, dimorphism nahi hota. To basically ek ye feature nikal ke aata hai isme as compared to other features jo ki sab pe apply ho jata hai in general. Isliye is option ko select karna padega yahan pe. Next, metabolically segmented body is a feature of metabolism. Kahan ka dekhe? Ye to dekho pseudo metabolism hai. Platyhelminthes mein to pseudo metabolism hai, chordates mein true metabolism hai. To ye to nahi hoga. एनालिट्स में ट्रू मेटामेरिज्म है, आर्थ्रोपोड्स में ट्रू मेटामेरिज्म है, कॉर्डेट्स में ट्रू मेटामेरिज्म है. यहाँ पे हेमिकॉर्डेट्स में नहीं है मेटामेरिज्म, यहाँ पे मोलस्का में नहीं है मेटामेरिज्म. तो करेक्ट आंसर इज सेकेंड. नेक्स्ट, व्हाट इज कॉमन बिटवीन ट्रिपनोसोमा, नॉक्टिल्यूका, मोनोसिस्टिन एंड जियार्डिया. देखो ये सारे के सारे क्या है? दीज आर ऑल प्रोटोजोन्स, दीज आर ऑल प्रोटोजोन्स. तो प्रोटोजोआ को अपन रखते हैं किसमें? प्रोटिस्टा में. विटेकर का जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन है उसमें एक ग्रुप है, उसका नाम है प्रोटिस्टा. दिस इंक्लूड्स यूनिसेल्यूलर, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म. तो आंसर इज दीज आर ऑल प्रोटिस्ट. प्रोटोजोन्स है सारे के सारे, सारे पैरासाइट नहीं है. नॉक्टिल्यू का पैरासाइट नहीं होता, सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन नहीं है. ये सारे के सारे प्रोटोप्लाज्मिक लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन वाले हैं. मोनेरन में आप इंक्लूड करते हो बैक्टीरिया को, बैक्टीरिया इसमें से एक भी नहीं है. तो ये आंसर हो गया सेकेंड, ऑल आर प्रोटिस्ट. नेक्स्ट, बाय रेडियल सिमेट्री सिर्फ और सिर्फ किसमें? टीनोफोर्स में. नाउ वी हैव टू सेलेक्ट द ग्रुप ऑफ टीनोफोर्स. द आंसर इज वन. दीज आर वो टीनोफोर्स. ये निडेरियन हो गया, ये निडेरियन है, ये होलोथूरिया इकाइनोडर्म,
ये इकाइनोडर्म, ये निडेरियन और ये इकाइनोडर्म, तो बाई रेडियल सिमेट्री है। इकाइनोडर्म में पेंटामेरस रेडियल होती है, देखो इकाइनोडर्म्स में भी रेडियल होती है, बट इट इज पेंटामेरस रेडियल, वी आर आस्किंग अबाउट बाई रेडियल। सो बाई रेडियल सिमेट्री इज अ फीचर ऑफ फाइलम टीनोफोरा एंड बोथ दीज आर द मेंबर्स ऑफ फाइलम टीनोफोरा। तो आंसर इज वन। नेक्स्ट, द प्रोटिस्ट इन्वॉल्व इन एसटीडीज, एसटीडीज मीन सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस, तो इट कॉजेज ट्राइकोमोनियासिस, ट्राइकोमोनियासिस विच कॉजेज ल्यूकोरिया, दैट इज वाइट डिस्चार्ज फ्रॉम वेजिना। निजेरिया इट इज अ बैक्टीरिया, ट्रिपोनिमा इट इज अ बैक्टीरिया, ट्रिपनोसोमा इट इज अ फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन विच इज नॉट इन्वॉल्व इन एनी टाइप ऑफ एसटीडी, दीज आर एसटीडी बट दीज आर बैक्टीरियल। वी आर आस्किंग अबाउट प्रोटिस्ट, प्रोटिस्ट मीन्स प्रोटोजोन, सो इट इज ए प्रोटोजोन, सो आंसर इज सेकेंड। नेक्स्ट, द कॉमन फीचर अमंग नेरीज, नेरीज क्या है, एनेलिड, कॉकरोच आर्थ्रोपोड, स्कॉर्पियन आर्थ्रोपोड, सिल्वर फिश आर्थ्रोपोड, एक है एनेलिड, दिस इज एनेलिड एंड रेस्ट आर आर्थ्रोपोड्स। अब इसमें पूछा सिमिलरिटी क्या है, वन इज नॉट एक्वेटिक, तो एक्वेटिक तो ये भी नहीं है, एक्वेटिक ये भी नहीं है, एक्वेटिक तो ये ऑप्शन नहीं होगा। बॉडी इज कवर्ड बाय हाई हार्ड काइटिनस क्यूटिकल, इसमें हार्ड क्यूटिकल तो इसमें हार्ड नहीं होती, लेकिन दे ऑल हैव ज्वाइंटेड अपेंडेजेस, ज्वाइंटेड अपेंडेजेस आपको निरीज में नहीं मिलेंगी, बाकी आर्थ्रोपोड्स में मिल जाएंगे, तो बचता क्या है, दे ऑल हैव वेंट्रल नर्व कॉर्ड, इनवर्टिब्रेट्स की नर्व कॉर्ड, इट इज लोकेटेड ऑन द वेंट्रल साइड ऑफ द बॉडी, ये एक यूनिक फीचर है इसका। तो आंसर इज फोर, दैट ऑल आर इनवर्टिब्रेट्स वेयर द नर्व कॉर्ड इज प्रेजेंट ऑन द वेंट्रल सर्फेस ऑफ द बॉडी। नेक्स्ट, अमंग द फॉलोइंग विच इज द करेक्ट मैचिंग, पोस्ट एनल टेल इट इज अ फीचर ऑफ लैम्प्रे, वेंट्रल हार्ट यहाँ पे नहीं है, ये डॉर्सल हार्ट होता है, ब्रेंकियल रेस्पिरेशन एडल्टोड में स्किन या लंग से होता है, वेंट्रल सी एन एस लेंसिलेट ये एक वर्टिब्रेट है, इसमें डॉर्सल होता है, ये भी गलत हो गया, तो आंसर इज सेकेंड। नेक्स्ट, लार्वे ऑफ जेली फिशेज, जेली फिशेज का लार्वा ये एक साइफोस्टोमा है, देखिए आप ये इस तरह का एक लार्वा है, इसमें ये स्ट्रोबिलेशन होता है, ये इसमें टेंटिकल्स होते हैं, ये एक लार्वा है, इसको अपन बोलते हैं साइफिस्टोमा, इट इज ए पॉलिप, पॉलिपॉइड स्टेज रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, बायोल्यूमिनेसेंस इसमें नहीं होती, बायलेटरल सिमेट्री नहीं है, इसमें रेडियली सिमेट्री कहलाए, मेडुसाइड स्टेज हो ही नहीं सकती, तो अम्ब्रेला स्टेज होती है, तो आंसर ही हो गया पॉलिप, तो ये जेली फिश का लार्वा है साइफोस्टोमा विच शोज द पॉलिपॉइड स्टेज। नेक्स्ट, विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ए जनरल फीचर ऑफ फाइलम, एनेलिडा, एनेलिडा में ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम है विद ब्लड पिगमेंट, मेटामेरिकली सेगमेंटेड बॉडी, मोलस्का में नहीं होता भाई, ये पूछ रहा है नॉट ए जनरल फीचर, मेटामेरिज्म यहाँ पे नहीं है, साइजोसिलिक सीलोम है, गैंग्लियोनेटेड नर्व कॉर्ड इनवर्टिब्रेट्स की तरह, बाकी दिस इज नॉट ए फीचर ऑफ मोलस्का, तो आंसर इज सेकेंड, इनकरेक्ट पूछा अपन ने, नॉट ए जनरल फीचर। विच ऑफ द फॉलोइंग फाइला इज द करेक्टली मैच्ड विद इट्स टू जनरल कैरेक्टर्स, आर्थ्रोपोड्स में काइटिनस एसोसिएटेड, करेक्ट, प्रेजेंस ऑफ टेंटिकल नहीं होते आर्थ्रोपोड्स में, एनेलिड्स क्यूटेनियस रेस्पिरेशन करेक्ट, क्रॉस फर्टिलाइजेशन होता है, ये गलत हो गया, मोलस्का ब्रेंकियल रेस्पिरेशन करेक्ट, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट करेक्ट, सो दिस इज द राइट आंसर, हेमिकोर्डेटा में फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है, इसलिए ये भी इनकरेक्ट हो गया, करेक्ट आंसर इज थ्री। नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग एनिमल ग्रुप इज करेक्टली मैच विद इट्स कैरेक्टरिस्टिक मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स, तो एनिमल्स आर स्कॉर्पियन आर्थ्रोपोड, स्पाइडर आर्थ्रोपोड, कॉकरोच आर्थ्रोपोड, वेंट्रल सॉलिड सी एन एस, दिस इज द करेक्ट मैच, कॉकरोच लोकस टेप फॉर्म, टेप फॉर्म में ट्यू मेटामेरिज्म नहीं है, ये गलत है, लिवर फ्लू सी एनिमोन सी कुकुम्बर, बायलेटरल सिमेट्री ये सब में नहीं होती, दिस इज ऑल्सो इनकरेक्ट, सेंटीपीड प्रॉन्स सी अर्चिन
जॉइंटेड अपेंडेजेस जो होते हैं वो सियरचिन में नहीं होते, तो करेक्ट आंसर इज दिस वन, वन स्कॉर्पियन स्पाइडर एंड कॉकरोच प्रोवाइडेड विद वेंट्रल सॉलिड सीएनएस. नेक्स्ट एनिमल्स विच आर नॉट डिपेंडेंट, वी आर आस्किंग दैट एनिमल्स विच आर नॉट डिपेंडेंट ऑन सराउंडिंग मीडियम मेंटेन बॉडी टेम्परेचर, तो सराउंडिंग पे डिपेंडेंट कौन नहीं होते, ये नहीं होते बिकॉज दे आर ऑल्सो नोन एज एंडोथर्मल एनिमल्स और इन अदर वर्ड्स दे आर होमियोथर्मल एनिमल्स कॉमनली कॉल्ड एज वार्म ब्लडेड एनिमल्स. सो आंसर इज थ्री. नेक्स्ट फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन इज बेस्ड ऑन, ये फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन है, एक इवोल्यूशनरी हिस्ट्री, इससे अगला कौन आया इवोल्यूशन लाइन में, इससे आगे कौन आया इवोल्यूशन लाइन में, ये है फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन. तो इट इज प्रोरली बेस्ड ऑन द एम्ब्रियोलॉजिकल इवोल्यूशनरी हिस्ट्री ऑफ द ऑर्गेनिज्म. तो करेक्ट आंसर इज सेकेंड, फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन इट इज बेस्ड ऑन इवोल्यूशन, उसकी एनसेस्टर पर डिपेंड करता है, किस पर डिपेंड करता है, उसके एनसेस्टर पे, आगे किससे किसका इवोल्यूशन हुआ उस पर बेस्ड होता है क्लासिफिकेशन. नेक्स्ट विच वन ऑफ द फॉलोइंग फाइला शोज बाइलेटरल सिमेट्री एंड ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइजेशन, देखिए दीज आर डिप्लोब्लास्टिक पॉरीफेरेंस, दे आर नॉट ट्रूली डिप्लोब्लास्टिक, दीज आर ट्रिप्लोब्लास्टिक एंड दीज आर ट्रिप्लोब्लास्टिक. तो अपन पूछ रहे हैं क्या ट्रिप्लोब्लास्टिक विद बाइलेटरल सिमेट्री, तो ये तो हो गया रेडियली सिमेट्रिकल, तो ये बचता है आंसर इज थ्री. नेक्स्ट विच एनिमल हैज ओनली सिंगल ओपनिंग दैट सर्व्स पर्पस ऑफ बोथ माउथ एज वेल एज एनस, ये इनकम्प्लीट एलिमेंट्री कैनाल वालों के बारे में पूछा गया है, दिस इज द सिंगल ओपनिंग विच सर्व्स बोथ द पर्पस ऑफ एंट्री एज वेल एज एग्जिट एंड दिस इज फाउंड, यहां पे एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट है, देखिए यहां पे एलिमेंट्री कैनाल इनकम्प्लीट होगी बेसिकली, जब आपने ये कह दिया सिंगल ओपनिंग है तो अपन क्या कहेंगे इनकम्प्लीट एलिमेंट्री कैनाल, ये किसमें प्रेजेंट होती है, ये होती है डुगेसिया में, यहां पे कंप्लीट है, यहां पे कंप्लीट है, यहां पे कंप्लीट है, अपन पहुंचे सिंगल ओपनिंग, तो सिंगल ओपनिंग ये वाली है, सो दिस इज द राइट आंसर सेकंड. नेक्स्ट विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट अबाउट द गिवन एनिमल्स इज करेक्ट, पेंगुइन्स डॉल्फिन्स लीचेस एंड स्पॉन्जेस, स्पॉन्जेस हैज स्पेशल कॉलर्ड सेल्स कॉल्ड कोहेनोसाइट ऑल्सो फाउंड इन रिमेनिंग थ्री, एब्सोल्यूटली इनकरेक्ट, लीचेस हैव क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम, लीचेस में तो ओपन होता है, ये भी गलत हो गया, डॉल्फिन्स इज ए होमियोथर्मिक, एब्सोल्यूटली करेक्ट, रेस्ट आर पॉइकिलोथर्मिक, दिस इज पॉइकिलोथर्मिक, दिस इज पॉइकिलोथर्मिक, दिस इज होमियोथर्मिक, ये भी पूरी तरह सही नहीं है, मेटामेरिज्म इज एब्सेंट इन स्पॉन्जेस वेयर एज रेस्ट शोज इट, मेटामेरिज्म इसमें नहीं होता, मेटामेरिज्म इसमें होता है, मेटामेरिज्म इसमें भी होता है, मेटामेरिज्म इसमें भी होता है, इसलिए आंसर हो गया फोर. नेक्स्ट विच ऑफ द फॉलोइंग काइंड ऑफ एनिमल्स आर ट्रिप्लोब्लास्टिक, तो ट्रिप्लोब्लास्टिक टीनोफोर्स डिप्लोब्लास्टिक निडेरियंस डिप्लोब्लास्टिक फ्लैटवर्म्स दीज आर ट्रिप्लोब्लास्टिक, बॉडी का फॉर्मेशन तीन जन्म ले से होता है एक्टोडर्म मीजोडर्म और एंडोडर्म, स्पॉन्जेस दे आर नॉट ट्रूली डिप्लोब्लास्टिक, सो करेक्ट आंसर इज थ्री. नेक्स्ट विच ऑफ द फॉलोइंग ऑर्गेनिज्म इज मोनरन, मोनरन का मतलब है एक बैक्टीरिया, अब देखिए ये प्रोटोजोन हो गया, ये प्रोटोजोन हो गया, ये प्रोटोजोन हो गया, ये है इकोलाई, ये बैक्टीरिया है, तो आंसर इज वन. नेक्स्ट विच ऑफ द फॉलोइंग इज कैटेगराइज एज पैरासाइट इन ट्रू सेंस, तो पैरासाइट अपन किसको कहेंगे जहां पे कोई ना कोई एक लॉन्ग टर्म एसोसिएशन होना चाहिए एक होस्ट और पैरासाइट के बीच में, एंड इट इज सीन इन द केस ऑफ हेड लाउस लिविंग ऑन द ह्यूमन स्कैल्प एज वेल एज लिविंग इन द ह्यूमन स्कैल्प, इसमें परमानेंट एसोसिएशन है, तो ये एक ट्रू पैरासिटिज्म का डेफिनेशन में फिट बैठता बिल्कुल, ये कुकू लेइंग एग्स इन क्रोज नेस्ट ये एक ब्रूड पैरासिटिज्म की कैटेगरी में आ जाता है, ठीक है ना, द फीमेल एनोफिलीज बाइट्स एंड सक द ब्लड ऑफ द ह्यूमन, ये ट्रू पैरासिटिज्म में नहीं आएगा, तो पैरासाइट की सही डेफिनेशन ये है कि दोनों में होस्ट और पैरासाइट में कोई ना कोई एक लॉन्ग टर्म एसोसिएशन होना चाहिए, तो वो
आपको ऑप्शन वन ये करेक्ट डिस्क्रिप्शन है उसका, तो करेक्ट आंसर इज वन. नेक्स्ट, विच वन ऑफ द फॉलोइंग एनिमल्स इज करेक्टली मैच विद दिस पर्टिकुलर नेम्ड टैक्सोनॉमिक ग्रुप. सिल्वर फिश, इट इज नॉट एन एरेक्निड, इट इज एन इंसेक्ट. लिवर फ्लूक्स, एस्केलमेंथीज, दीज आर प्लेटीएलमेंथीज. स्क्विड्स, दीज आर मोलस्क बिलोंगिंग टू क्लास सिफेलोपोडा. दिस इज करेक्ट. कॉकरोचेज आर डिप्टेरा इज एन ऑर्डर, इट इज नॉट सेल्फ फाइलम. तो आंसर इज थर्ड, स्क्विड्स, दीज आर मोलस्क बिलोंगिंग टू क्लास सिफेलोपोडा. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन इंसेक्ट. इंसेक्ट कौन सा नहीं है? ये एक स्कॉर्पियन है जो कि क्या है, एरेक्निड है. लोकस्ट, ये एक इंसेक्ट है. ग्रास होपर, ये एक इंसेक्ट है. सिल्वर फिश, ये एक इंसेक्ट है. तो आंसर इज वन. नेक्स्ट, वाटर कैनाल सिस्टम, इट इज अ फीचर ऑफ स्पॉन्जेस. नाउ वी हैव टू फाइंड आउट विच ऑफ दीज इज अ स्पॉन्ज. सो आंसर इज वेरी क्लियर, वेरी इजी क्वेश्चन. आंसर इज फोर, फाइंड आउट द पैथोजेनिक प्रोटिस्ट. प्रोटिस्ट अगेन इज अ पैरा प्रोटोजोन वी आर टॉकिंग अबाउट. प्रोटोजोन, सो टॉक्सोप्लाज्मा इज अ प्रोटोजोन, इट इज अ हेलमिंथ. ट्रिकेनेला, इट इज ऑल्सो एन हेलमिंथ. साल्मोनेला, इट इज अ बैक्टीरिया. सो करेक्ट आंसर इज थ्री. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन आर्थ्रोपोड वैक्टर. ये देखिए, ये एक्वेटिक फ्लाइज होती हैं, ये वैक्टर नहीं हो सकती. दीज आर एक्वेटिक फ्लाइज विच डज नॉट सर्व एज ए वैक्टर ऑफ एनी डिजीज. अदरवाइज वी नो दैट मॉस्किटोज आर वैक्टर. सेट सी फ्लाई, इट इज अ वैक्टर. सेंड फ्लाई, इट इज ऑल्सो एन वैक्टर. सो आंसर इज फोर. नेक्स्ट, नेचुरल पार्थिनोजेनेसिस, द बेस्ट एग्जाम्पल इज हनीबीज. लाउज में नहीं हो सकता है, जू है, लिजार्ड में, सब में नहीं होता है. सेलेक्टेड लिजार्ड है और उसमें से ही आ गया विप्टे लिजार्ड. ये एनसीईआरटी का एग्जाम्पल है. तो आंसर इज फोर. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग आर करेक्टली मैच्ड विद रेस्पेक्ट टू देयर टैक्सोनॉमिक ग्रुप. सेंटीपीड, ये एक आर्थ्रोपोड हो गया. मिलीपीड आर्थ्रोपोड, स्पाइडर आर्थ्रोपोड, स्कॉर्पियन आर्थ्रोपोड. आर्थ्रोपोड है लेकिन इंसेक्ट नहीं है. स्कॉर्पियन इज नॉट एन इंसेक्ट. सेकंड, सिल्वर फिश इंसेक्ट. फ्लाइंग फिश एक्सोसीटस, ये मछली है. कटल फिश मोलस्का है, ये भी नहीं हो सकता. स्पाइनी एंटीटर, डक बिल्ड प्लेटिपस, बॉबकैट, दीज आर प्रोटोथीरियंस. सी अर्चिन, सी कुकुम्बर, देखिए सी अर्चिन है इकाइनोडर्म, सी कुकुम्बर है इकाइनोडर्म, फेदर स्टार है इकाइनोडर्म. ये करेक्ट आंसर है. ठीक है, आंसर इज फोर. नेक्स्ट, सिमिलैरिटी बिटवीन थ्रेड वर्म, पिन वर्म एंड टेप वर्म इज दैट. अब ये थ्रेड वर्म क्या है, ये एक हेलमिंथ है. पिन वर्म क्या है, ये भी एक हेलमिंथ है. टेप वर्म क्या है, ये भी प्लेटीएलमिंथीज का मेंबर है. अब एसीलोमेट्स, इनके अंदर से सिर्फ ये है. अपन पूछ रहे हैं कॉमन क्या है, सिमिलैरिटी क्या है. सूडोसिलोमेट ये दो है, ये नहीं है. ये ट्रिप्लोब्लास्टिक है, सिलोमेट्स एक भी नहीं है इनमें से. तो आंसर इज फोर. नेक्स्ट, मैच द फॉलोइंग एनिमल विद देयर कॉमन नेम्स. गॉर्गोनिया सी फैन, लॉलीगो इज ए स्क्विड, मियंड्रिना इज अ ब्रेन कोलर, एंटीडॉन इज ए सी लिली. सो दिस इज अ करेक्ट मैचिंग. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग कैरेक्टरिस्टिक्स मेनली रिस्पॉन्सिबल फॉर डायवर्सिफिकेशन ऑफ इंसेक्ट्स ऑन लैंड. द बेस्ट आंसर इज काइटिनस एक्सोस्केलेटन, बिकॉज वी नो कि बाहर रहने के लिए, एयर में सर्वाइव करने के लिए स्किन को ड्राई होना चाहिए. और स्किन ड्राई होती है और प्रोटेक्टिव होती है, वो किसके थ्रू होती है, विद द हेल्प ऑफ काइटिनस एक्सोस्केलेटन. सिमेट्री उसके अंदर कुछ नहीं करती, कोई हेल्प नहीं करती. ज्वाइंटेड लेग्स सिर्फ लोकोमोशन में हेल्प करेंगे. सो करेक्ट आंसर इज काइटिनस एक्सोस्केलेटन, विच हेल्प्स इन डायवर्सिफिकेशन ऑफ इंसेक्ट्स ऑन लैंड. नेक्स्ट, डुगेसिया डज नॉट शो और पजेस. डुगेसिया में हाई पावर, ये अपन नेगेटिव क्वेश्चन है. देखो ये होती है, ठीक है ना, इनकम्प्लीट एलिमेंट्री कैनाल, ये भी होती है, ये फ्री लिविंग होते हैं. अल्टरनेशन जनरेशन शो नहीं करते ये, दे शो ओनली वन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जनरेशन. अल्टरनेशन जनरेशन नहीं होता. तो ये आंसर हो गया इसमें थ्री. नेक्स्ट,
Spongocoel is lined by, very easy question, it is lined by coenoderm. Coenoderm forms, it is formed by the cells called coenocyte cells, flagellated cells, jisko apan keh dete hain collar cells. Is tarah ki cells hoti hain, coenocyte cells, jinse ban jati hain coenoderm. To answer is second. Next. An important feature that hemichordates share with chordates. इसमें pharynx with gill slits. Notochord hemichordate में नहीं होती. Pharynx without gill slits ये नहीं है. Ventral tubular nerve cord ये chordate में नहीं मिलेगी. तो pharynx it is perforated and provided with slits. So correct answer is second. Next. Which of the following animals does not show metamorphosis? Metamorphosis सिर्फ earthworm show नहीं करता. Direct development है. Egg से juvenile birth लेते हैं. Tunicates में larva होता है, tadpole. Starfishes में कई तरह के larvas हैं. Moths में भी larva होता है. तो larva किस में नहीं है? Only and only in the earthworm. So correct answer is one. Next. Which one is a distinct character of chordata? Chordates के देखिए कई features हैं. Presence of tail. खाली टेल हो जाए ना कॉर्डेट नहीं होता. प्रेजेंस ऑफ डॉर्सल ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड इट इज एब्सोल्युटली करेक्ट. हॉलो नोटोकॉर्ड नहीं होती, नोटोकॉर्ड हमेशा सॉलिड होती है, ये गलत हो गया. सिफलाइजेशन ये तो प्लेटियल मंथी से स्टार्ट हो जाता है. तो करेक्ट आंसर इज प्रेजेंस ऑफ डॉर्सल हॉलो और ट्यूबुलर नर्व कॉर्ड. इट इज अ डिस्टिंक्ट फीचर ऑफ ए कॉर्डेट बॉडी प्लान. आंसर इज टू. नेक्स्ट. इन विच ऑफ द फॉलोइंग एक्सोस्केलेटन इज एब्सेंट. एक्सोस्केलेटन सिर्फ एम्फीबियंस में नहीं होता. देखो रैबिट्स में प्रेजेंट है, हेयर मैमल है, ठीक है ना. स्कॉलियोडॉन में स्केल्स प्रेजेंट है, लिजार्ड्स में स्केल्स प्रेजेंट है, क्लॉज होते हैं. तो फ्रॉक्स में एक्सोस्केलेटन नहीं होता. तो आंसर इज थर्ड. नेक्स्ट. विच ऑफ द फॉलोइंग कैन नॉट बी कंसिडर्ड एज एन एग्जाम्पल ऑफ मिमिक्री. मिमिक्री का मतलब है बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए कोई इस तरह का अडेप्टेशन जिससे एनिमल अपनी जान बचा सके, लाइफ को प्रोटेक्ट कर सके. अब जैसे एक कैमेलियन है, गिरगिट है, अपनी स्किन का कलर चेंज कर लेता है, ये एक प्रोटेक्टिव मिमिक्री में आ जाता है. बीटल्स ये होते हैं एक तरह के इंसेक्ट्स जो अपने लेग्स को फोल्ड कर लेती है अपनी जान बचाने के लिए. हिसिंग साउंड ये नॉन पॉइजनस स्नेक प्रोड्यूस करते हैं अपने आप को पॉइजनस शो करने के लिए, ये एक मिमिक्री है. बर्ड्स के अंदर जो ब्राइटली कलर्ड फेदर्स होते हैं ये मिमिक्री में नहीं आता. तो अपन पूछ रहे हैं कैन नॉट बी, तो ये आंसर हो जाएगा फोर्थ. ये नेचुरल फीचर है, इसमें कोई मिमिक्री नहीं है. नेक्स्ट. The mammalian feature without any exception. देखिए hairs aquatic mammals में absent है. Presence of postanal tail सब में नहीं होती. Presence of mammary gland ये सब में मिल जाएगी आपको. Ear pinna aquatic mammals में कईयों में नहीं होता. तो answer is fourth without any exception. Mammary glands answer is fourth. Next. Retrogressive metamorphosis ये typical feature है जो tunicates show करते हैं. ट्यूनिकेट्स को अपन दूसरे वर्ड्स में या उसका सही नाम जो है वो है यूरोकॉर्डेटा. दे आर ऑल्सो नोन एज ट्यूनिकेटा. सो दे शोज एडवांस्ड लार्वल फॉर्म रिट्रोग्रेसिव मेटा मोर फॉसिस और उससे बन गया सिंपल एडल्ट. आंसर इज वन. नेक्स्ट. इन विच ऑफ द फॉलोइंग नोटोकॉर्ड इज एब्सेंट. नोटोकॉर्ड इज एब्सेंट इन ट्यूनिकेट लार्वा में नोटोकॉर्ड होती है. देखो साइक्लोस्टोम के लार्वा में नोटोकॉर्ड होगी, एडल्ट फ्रॉग में नोटोकॉर्ड नहीं होती. अपन पूछ रहे हैं नोटोकॉर्ड इज एब्सेंट. तो एडल्ट फ्रॉग में नोटोकॉर्ड नहीं है, यहाँ पे वर्टिब्रल कॉलम होती है. बाकी काइमेरा में नोटोकॉर्ड है, इन सब में नोटोकॉर्ड है एक्सेप्ट एडल्ट फ्रॉग. सो आंसर इज फोर. नेक्स्ट. नंबर ऑफ गिल्स फाउंड इन ऑस्टिक्थीज इट इज एब्सोल्युटली फोर पेयर्स, नो ऑप्शन अदर देन दिस. नेक्स्ट. क्लैस्पर्स दीज आर फाउंड इन द मेल मेंबर्स ऑफ द क्लास कॉन्डिक्थीज. दे हेल्प्स इन कॉपुलेशन, दे हेल्प्स इन ट्रांसफर ऑफ स्पर्म इन द फीमेल बॉडी. तो आंसर इज थ्री. नेक्स्ट. बिलो मेंशन्ड आर सम ऑफ द एम्फीबियन फीचर एक्सेप्ट.
देखिए डाइकोंडालिक स्कल एम्फीबियन का फीचर है, सेपरेट ओपनिंग एलिमेंट्री कैनाल ये नहीं होता, कॉमन ओपनिंग होती है, इसको अपन बोल देते हैं क्लोएका, तो ये नहीं होगा इसमें। क्यूटेनियस रेस्पिरेशन होता है, पोर्टल सिस्टम, रीनल पोर्टल सिस्टम होता है, तो आंसर इज 2, 72 में आंसर इज 2। नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ फीचर डिस्प्लेड बाय बोथ कॉर्डेट्स एंड नॉन कॉर्डेट्स? गिल्स, गैंग्लियोनेटेड नरकॉर्ड नहीं हो सकती क्योंकि वहां पे गैंग्लिया नहीं होते कॉर्डेट्स के अंदर। पोस्ट एनल टेल, ये कॉर्डेट का फीचर है। वेंट्रल हार्ट, ये कॉर्डेट का फीचर है। गिल्स नहीं, तो अपन कह रहे हैं डिस्प्लेड बाय बोथ, तो बोथ तो एक ही फीचर शो करती है एंड दैट इज प्रेजेंस ऑफ गिल्स। नेक्स्ट, एन एमनियोट्स, एनिमल्स विदाउट एमनियन, विदाउट एमनियन में कौन आ जाएगा? पिसीज एंड एम्फीबिया। बाकी रेप्टाइल्स में एमनियन है, बर्ड्स में एमनियन है, यहां पे रेप्टाइल्स आ गया, इसमें एमनियन होती है, तो पिसीज और एम्फीबिया में एमनियन नहीं होती, तो आंसर इज 3। नेक्स्ट, पॉइकिलोथर्मिक एनिमल्स, एनिमल ग्रुप इज, पॉइकिलोथर्मिक मींस द एनिमल्स विच आर अनेबल टू मेंटेन ए कॉन्स्टेंट बॉडी टेम्परेचर एंड दैट इंक्लूड्स रेप्टाइल्स, बट इट इज एवीज, इट कैन नॉट बी द आंसर। इनवर्टिब्रेट्स यस, पिसीज यस, एंड एम्फीबिया, तो आंसर इज 2nd। नेक्स्ट, द स्केल्स आर शेडेड एंड रिप्लेस बाय द न्यू स्केल्स अमंग, ये काम कौन करता है? लिजर्ड्स और स्नेक्स में, बर्ड्स में ये काम नहीं होता, फिशेज में ये काम नहीं होता, क्रोकोडाइल में ये काम नहीं होता, तो आंसर इज 1, 76 में आंसर इज 1। नेक्स्ट, स्टडी ऑफ रेप्टाइल्स, इट इज सोरोलॉजी, लिजर्ड्स की स्टडी कहलाती है। हर्पिटोलॉजी, ये है रेप्टाइल्स की स्टडी। बैट्रेकोलॉजी, ये स्टडी होती है फ्रॉग्स की, ये होती है स्नेक्स की, और ये इन जनरल रेप्टाइल्स की स्टडी है हर्पिटोलॉजी, तो आंसर इज 2। नेक्स्ट, स्टडी ऑफ रेप्टाइल, नेक्स्ट सॉरी, डायनासोर्स, देखिए ये वर्ड है, डायनो मींस वोरेशियस एंड सॉर मींस लिजार्ड्स, सो दीज आर मोर लाइकली टू बी टाइप ऑफ एडवांस लिजार्ड्स, आंसर इज 3। नेक्स्ट, साइक्लोस्टोम्स आर नेम्ड सो सिंस दे हैव, साइक्लोस्टोम का नाम, साइक्लो मींस राउंडेड, स्टोमा मींस माउथ, एनिमल्स विथ राउंडेड सेक्टोरियल माउथ, दिस इज द करेक्ट डिस्क्रिप्शन ऑफ साइक्लोस्टोम्स, आंसर इज 3। नेक्स्ट, फाइंड आउट द एनिमल ग्रुप विच यूजेज स्किन एज अ मेन रेस्पिरेटरी ऑर्गन, स्किन का रेस्पिरेटरी ऑर्गन के फॉर्म में यूज करते हैं इकेरियोडर्म्स, बिल्कुल सही है, एम्फीबियंस करते हैं, बिल्कुल सही है, एनालिट्स करते हैं, सही है, अब आप बाकी को देख लीजिए, आप स्किन का यूज हेमिकॉर्डेट नहीं करते, यहां पे गिल्स से होता है रेस्पिरेशन, हेमिकॉर्डेट्स में बात वही आ जाती है, गिल्स से होता है, सिफेलोकॉर्डेट्स में यहां पे स्किन से होता है, लेकिन पिसीज में स्किन से नहीं होता, तो अपन पूछ रहे हैं स्किन एज ए मेन रेस्पिरेटरी ऑर्गन, तो आंसर इज 1, 80 में आंसर इज 1। नेक्स्ट, Which of the following is correct regarding coelenterates? They possess a central gastrovascular cavity with single opening. The first answer is correct. Polyform is motile, it is not motile. Both are motile, ye bhi galat hai. Medusa form is motile and cylindrical, it is also incorrect. So answer is 1. Next. True metagenesis is when? Metagenesis sahi kisko kahenge? When medusa produces polyp asexually? Nahin. मेडुसा कभी भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं करता, यह सही है। व्हेन पॉलिप प्रोड्यूसेस मेडुसा एसेक्सुअली एंड मेडुसा प्रोड्यूसेस पॉलिप सेक्सुअली, सो आंसर इज 2। ये सारे गलत स्टेटमेंट्स, थर्ड एंड फोर्थ, तो आंसर इज 2। नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग स्ट्रक्चर ऑफ इनवर्टिब्रेट परफॉर्म सिमिलर फंक्शन? देखिए स्टेटोसिस, इट इज फॉर बैलेंसिंग, स्टेटोसिस का काम होता है बैलेंस करना, टेंटिकल्स है टच के लिए, यह नहीं है, अपन पूछ रहे हैं सिमिलर, एंटीना एंड टेंटिकल्स ये टच के लिए हैं, तो आंसर इज 2। हुक्स एंड एंटीना ये कभी नहीं हो सकते, ये तो अटैचमेंट के लिए होता है, रेड्यूला फूड को क्रश करने के लिए है, ऑस्फ्रेडियम एक कीमोसेंसरी ऑर्गन है, तो सिमिलर फंक्शन आते हैं एंटीना और टेंटिकल्स के, तो आंसर इज 2। नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग
करेक्टली डिस्क्राइब ए लिविंग फॉसिल, ऐसा ऑर्गेनिज्म जिसका इवोल्यूशन जब से हुआ है, जब से लेके उसमें आज तक अप्रोक्सीमेटली कोई मेजर इवोल्यूशन चेंज नहीं आया हो. तो फर्स्ट स्टेटमेंट डिस्क्राइब दैट द ऑर्गेनिज्म ऑलमोस्ट रिमेन अनचेंज, ऑलमोस्ट रिमेन, तो दिस इज द करेक्ट डिस्क्रिप्शन. रेस्ट आर इनकरेक्ट डिस्क्रिप्शन. नेक्स्ट, एनिमल्स डिवाइड ऑफ रेस्पिरेटरी, एक्सक्रेटरी एंड सर्कुलेटरी ऑर्गन. न तो एक्सक्रेटरी ऑर्गन है, न सर्कुलेटरी ऑर्गन है, रेस्पिरेटरी ऑर्गन है. ठीक है, टेप वर्म्स, थ्रेड वर्म्स, स्पॉन्जेस और लिवर फ्लूक. देखो इनमें बड़ा होशियारी से सेलेक्ट करना है. एक्सक्रेटरी ऑर्गन लिवर फ्लूक में है, ठीक है. थ्रेड वर्म्स ये एलमिंथ है, इनमें भी होता है. स्पॉन्जेस में ऐसा कुछ भी नहीं होता. टेप वर्म्स में होते हैं, इनमें नहीं होता. तो आंसर इज टू, इनमें किसी तरह का कोई सिस्टम नहीं है. दे आर सिंपल प्रिमिटिव ऑर्गेनिजम्स. नेक्स्ट, विच वन ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट. मेसेनकाइम इन स्पॉन्जेस इज नॉन सेलुलर लेयर. मेसोग्लिया इज प्रेजेंट इन हाइड्रा. अपन पूछ रहे इनकरेक्ट, ये सही स्टेटमेंट है. देयर इज ए सिंगल ओपनिंग इन हाइड्रा परफॉर्मिंग द फंक्शन ऑफ बोथ माउथ एंड एनस, ये सही है. सिलेंट्रॉन इज प्रेजेंट इन टेंटिकल्स ऑफ हाइड्रा, इट इज ऑल्सो करेक्ट. बट स्पंजेस के बॉडी में जितनी भी सेल्स हैं, जैसे फूड के स्टोरेज करने वाली थीजोसाइट सेल्स हैं, आर्कियोसाइट सेल्स होती हैं, वो सारी मेसेनकाइम में प्रेजेंट होती हैं. आंसर हो गया वन. नेक्स्ट, हाउ मेनी ऑफ द फॉलोइंग कैरेक्टर्स आर ट्रू फॉर दीज एनिमल्स. एस्केरिस वुकेरेरिया, देखिए ये एक एस्केलमेंथिस का मेंबर है. वुकेरेरिया, एस्केलमेंथिस, एंकिलोस्टोमा, एस्केलमेंथिस, एंटीडॉन, इकाइनोडर्म. अब इनमें सूडोसिलोमेट ये तीन है, सब में नहीं होता. ट्रिप्लोब्लास्टिक सारे हैं. मेल और फीमेल सेपरेट सारे हैं. लार्वा इसमें भी है, लार्वा इसमें भी है, लार्वा इसमें भी है, लार्वा इसमें भी है. इनडायरेक्ट डेवलपमेंट हो जाएगा. एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन एस्केरिस में नहीं होता, इसमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है. तो आंसर इसमें हो गया थ्री, ये तीन फीचर्स. नेक्स्ट, इन इकाइनोडर्म्स द डाइजेस्ट सिस्टम इज कंप्लीट एंड माउथ इज प्रेजेंट ऑन द लोअर वेंट्रल साइड एंड एनस इज प्रेजेंट ऑन द अपर डॉर्सल साइड. सो फर्स्ट आंसर इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट, पेसियोल हाइपेटिका इज ए डायजेनेटिक पैरासाइट, मीन्स इज कंप्लीट लाइफ साइकिल इन टू होस्ट. शीप एंड स्नेल आर द टू होस्ट. स्नेल इज, अब स्नेल में डिजीज नहीं होती, स्नेल सिर्फ एक इंटरमीडिएट फॉर्म में जाता है, तो ये कहलाता है इंटरमीडिएट होस्ट. ये इसका वेक्टर कभी नहीं हो सकता. रिजर्वायर होस्ट वो होता है जिसमें एक पैरासाइट टेम्परेरीली रहता है. प्राइमरी होस्ट नहीं हो सकता क्योंकि वो वर्स्ट अफेक्टेड होता है. तो आंसर इज वन. नेक्स्ट, पुर्तगीज मैन ऑफ वॉर, ये क्या है? ये एक सीलेंट्रेट पॉलीमॉर्फिक, कई तरह के इसके अंदर जूइड्स प्रेजेंट होते हैं. ये सोल्जर भी नहीं है, एक स्पंज भी नहीं, एक निडेरियन है. तो आंसर इज फोर. द रेस्पॉन्स टू एक्सटर्नल स्टिमुलस इज क्विकर एंड मोर प्रेसाइज इन विच टाइप ऑफ सिमेट्री, इट इज ऑलवेज बायलेटरल. बायलेटरली सिमेट्रिकल एनिमल्स के अंदर जो रेस्पॉन्स आता है सराउंडिंग से, वो सबसे अच्छा आता है, क्योंकि जो जितने भी रिसेप्टर्स हैं, चाहे वो आईज हो गए, चाहे वो ईयर्स हो गए, वे आर विच आर प्रेजेंट ऑन द एंटीरियर साइड ऑफ द बॉडी, दैट इज ऑन हेड. That is why the answer is 2, bilaterally symmetrical animals. Next, the scales of fishes and that of reptiles. देखिए ये fishes के scales होते हैं dermal और reptiles के scale होते हैं epidermal. तो ये origin different हो गया दोनों का, they are different in origin. Next, group of animals which shows both ammonotelism and ureotelism in larva and or in adult stages of their life. अब देखिए इसमें frogs, snakes, snake ureotelic होता है. Earthworms, frogs and salamander. This is the right answer because insects ureotelic होते हैं. Salamanders, crustacean birds, birds ureotelic होते हैं. तो answer is second. Next. इन सिफालोकॉर्डेट्स द नोटोकॉर्ड इज, तो सिफालोकॉर्डेट्स जैसे कि एम्फियोक्सस, तो इसके अंदर क्या है कि इट इज फाउंड इन द
larva and replaced by vertebral column, ये नहीं है. Found in larval stage persist, ये सही है, ये life long persist करती है. तो answer हो गया 2. Next, lamprey. Lamprey कौन? Petromyzon. इसकी skin पे scales नहीं होते हैं. It is moist without scales. Mucilaginous without scales. तो mucilaginous होती, चिपचिपी होती है. तो answer is 2. Next, cartilaginous fishes arose after bony fishes in the evolutionary line, but still kept before bony fishes. The best explanation is origin पहले किसका हुआ है? Origin पहले हुआ है किसका? इसमें से आप देखिए दोनों, इस तरह से ही है. पहले अपन लिखते हैं कॉन्ड्रिक्थीज, फिर आप लिखते हो ऑस्टिक्थीज, फिर अपन लिखते हैं किसको? एम्फीबिया को. ठीक है, ओरिजिन नंबर 1 पे इसका हुआ है, नंबर 2 पे इसका हुआ है, नंबर 3 पे इसका हुआ है. ये डायरेक्ट एंसेस्टर है इसका, इसलिए इसको इसके बाद लिखते हैं. दिस इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन. तो आप इसमें ये सेलेक्ट कर लीजिए, इंटरनल बॉडी स्ट्रक्चर, एक्सटर्नल फीचर, बोनी फिशेज आर डायरेक्ट एंसेस्टर्स ऑफ एम्फीबियन. सो आंसर इज 4. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट विद रिगार्ड टू पेरीप्लैनेटा अमेरिकाना. कॉकरोच के बारे में पूछा है. ऑक्सीजन इज ट्रांसपोर्टेड बाई हिमोसाइनिन, यहाँ पे ट्रेकियल रेस्पिरेशन होता है, इनकरेक्ट. नाइट्रोजिनस एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट इज यूरिया, इट इज यूरिक एसिड. द फूड इज ग्राइंडेड बाई मैंडिबल्स एंड गिजार्ड. मेलपिगियन ट्यूब्यूल्स आर एक्सक्रीटरी ऑर्गन प्रोजेक्टिंग आउट फ्रॉम कॉलन, इट इज फाउंड एट द जंक्शन ऑफ मिडगट एंड हाइंडगट. तो आंसर इज 3. नेक्स्ट, फाइंड आउट द ग्रुप ऑफ मैरीन फिशेज. देखिए, स्कॉलियोडॉन इज ए मैरीन, लेबियो इज ए फ्रेश वाटर, एक्सोसीटस इज मैरीन, हिप्पोकैम्पस इज मैरीन, स्कॉलियोडॉन इज मैरीन, ट्राइगन इज ऑल्सो मैरीन. सो करेक्ट आंसर इज 2. हियर इट इज फ्रेश वाटर, हियर इट इज ऑल्सो फ्रेश वाटर. सो आंसर इज 2. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट विद रिगार्ड टू कॉकरोच. इट इज अ नॉक्टर्नल एनिमल, कर्सोरियल है, दौड़ने वाला है, डायोशियस है, मेल एंड फीमेल आर सेपरेट एंड ओमनिवोरस, इट कैन ईच ईट एवरीथिंग. द आंसर इज 1. नेक्स्ट, स्पाइरिकल्स इन कॉकरोचेस. स्पाइरिकल्स वो ओपनिंग है जहां से एयर बॉडी के अंदर एंटर करती है. ये प्रेजेंट होता है बॉडी के लेटरल साइड पे, दे आर प्रेजेंट ऑन द लेटरल साइड ऑफ द बॉडी. नेक्स्ट, मेलपिगियन ट्यूब्यूल्स इन कॉकरोच ओपन एट द जंक्शन ऑफ मिडगट एंड इलियम. ऐसे ये मिडगट है, ये कॉलम, यहां है मेलपिगियन ट्यूब्यूल्स, ये इलियम, इधर होती हैं करीब 100 to 150. आंसर इज 2. नेक्स्ट, द इंपॉर्टेंट कंपोनेंट ऑफ कॉर्डेड टेंडिनी, ये कहां प्रेजेंट होते हैं? दे आर फाउंड इन हार्ट, दे आर टेंडिनियस स्ट्रक्चर. टेंडन्स कैसे होते हैं? दे आर मेड अप ऑफ डेंस रेगुलर कनेक्टेड टिश्यू. टेंडन नाम आ गया ना इसलिए. नेक्स्ट, द एपिथेलियल सेल्स ऑफ पीसीटी एंड गैस्ट्रिक म्यूकोसा, दे आर लाइंड बाय टाइट जंक्शंस. टाइट जंक्शंस डज नॉट अलाउ मूवमेंट ऑफ एनी सब्सटेंस अक्रॉस द टू सेल्स फ्रॉम वन सरफेस टू अनदर. जैसे स्टमक है, स्टमक में HCl प्रेजेंट होता है तो HCl को लीक नहीं होने देती. PCT की जो सेल्स हैं वो जो भी फिल्ट्रेट बन के आता है उस फिल्ट्रेट से आए हुए सब्सटेंस को वो लीक नहीं होने देती. सो द आंसर इज टाइट जंक्शंस, दे डज नॉट अलाउ लीकेज. आंसर इज 3. नेक्स्ट, इफ ए स्टूडेंट वांट टू ऑब्जर्व स्टीरियोसीलिया, स्टीरियोसीलिया, स्टीरियोसीलिया आर द स्ट्रक्चर्स विच आर इमोटाइल. दे इंक्रीजेस द सर्फेस एरिया फॉर एब्जॉर्प्शन, बट इन केस ऑफ ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई दे हेल्प्स इन यू नो हियरिंग. तो आंसर इज 1.
वास डिफरेंस में ये प्रेजेंट होते हैं और जो भी फ्लूड टेस्टिस प्रोड्यूस करता है स्पर्म को आगे ट्रांसपोर्ट करने के लिए उसके रीअब्सॉर्प्शन में हेल्प करता है. तो आंसर इज वन. नेक्स्ट द मोस्ट कॉमनली ऑब्जर्व कैंसर्स दे आर कार्सिनोमास, कैंसर ऑफ एपिथीलियम या एपिथीलियल सेल्स. नेक्स्ट माइक्रोविलाई, तो माइक्रोविलाई दे इंक्रीजेस द सर्फेस एरिया फॉर एब्जॉर्प्शन, दे आर नॉन मोटाइल स्ट्रक्चर, दे आर फाउंड एट वेरियस लोकेशन. दिस इज द मोटाइल, दिस आर नॉट मोटाइल. इमोटाइल यस हेल्प्स इन ट्रांसपोर्टेशन, दे डज नॉट हेल्प इन ट्रांसपोर्टेशन. इमोटाइल एंड हेल्प इन एब्जॉर्प्शन, द आंसर इज फोर्थ. नेक्स्ट विच ऑफ द फॉलोइंग फंक्शन इज नॉट ऑफ ग्लोब्यूलिंस, ग्लोब्यूलिंस दे डज नॉट हेल्प इन ट्रांसपोर्टेशन ऑफ ट्राइग्लिसराइड्स, अदरवाइज दे हेल्प्स इन ट्रांसपोर्टेशन ऑफ आयरन. प्रोटीन इज सेरुलोप्लाज्मिन, ट्रांसफेरिटिन इन्वॉल्व इन द ट्रांसपोर्ट ऑफ आयरन एज वेल एज कॉपर, थायरोक्सिन बाइंडिंग ग्लोब्यूलिन, बॉडी डिफेंस में एंटीबॉडीज, दीज आर ऑल्सो ग्लोब्यूलिन्स, बट इट इज नॉट ए फंक्शन ऑफ ग्लोब्यूलिन. सो आंसर इज टू. नेक्स्ट मोस्ट ऑफ द प्लाज्मा प्रोटीन्स आर प्रोड्यूस्ड बाय, मोस्ट ऑफ द प्लाज्मा प्रोटीन्स आर प्रोड्यूस्ड बाय लिवर, नो अदर ऑप्शन. नेक्स्ट स्ट्रिएटेड एंड यूनि न्यूक्लिएटेड मसल्स, दीज आर कार्डियक मसल. कार्डियक मसल का फीचर है कि स्ट्रिएटेड होती हैं और उसमें सिर्फ एक न्यूक्लियस होता है, दे आर फाउंड इन मायोकार्डियम, नो अदर ऑप्शन. नेक्स्ट द करेक्ट डिस्क्रिप्शन ऑफ द ट्रेकियल एपिथीलियम, ट्रेकिया के अंदर जो एपिथीलियम है दैट इज सूडो स्ट्रेटिफाइड सीलिएटेड कॉल्यूमुनर ग्लैंडुलर एपिथीलियम विच हेल्प्स इन ट्रांसपोर्टेशन ऑफ म्यूकस अपवर्ड्स. सो आंसर इज थ्री. नेक्स्ट ऑन ऑब्जर्विंग ए स्लाइड स्टूडेंट ऑब्जर्व इरेगुलरली अरेंज प्रोटीन फाइबर्स, ये इरेगुलरली अरेंज प्रोटीन फाइबर्स हैं इस तरह से एक स्लाइड पर देखने को मिलते हैं. एंड अबंडेंट फाइब्रोब्लास्ट सेल्स, खूब सारी फाइब्रोब्लास्ट सेल्स मिलती हैं. तो ये इस तरह का स्ट्रक्चर मिलेगा स्किन के नीचे जो एरियोलर टिश्यू है वहाँ पे, कार्टिलेज में नहीं मिलेगा ऐसा, लिगामेंट में नहीं मिलेगा ऐसा, ये मिलेगा आपको सबक्यूटेनियस टिश्यू जिसमें अपन लिख रहे हैं एरियोलर टिश्यू का. आंसर इज थ्री. नेक्स्ट स्पेशलाइज कनेक्टिव टिश्यू, इसमें दो ही हैं जो एनसीईआरटी कहती है, बोथ ब्लड एंड बोन. नेक्स्ट द सेल जंक्शन विच अलाउ रैपिड फ्लो ऑफ आयंस, ये काम करता है गैप जंक्शन. तो गैप जंक्शन प्रेजेंट होते हैं मोस्टली कहां पे, मसल्स के अंदर, कार्डियक मसल्स के अंदर. तो आंसर इज मस्कुलर टिश्यू वन. नेक्स्ट निसल्स ग्रेन्यूल्स आर एब्सेंट इन विच पार्ट ऑफ द न्यूरॉन, निसल ग्रेन्यूल कहां नहीं मिलेगा, एक्सॉन में नहीं मिलता है बस ये, बाकी सेल बॉडी में मिल जाएगा, डेंड्राइट्स में, एक्सॉन में नहीं मिलता बस. आंसर इज थ्री. नेक्स्ट एन ऑलिगोडेंड्रोसाइट सेल कैन प्रोड्यूस माइलिन इन मल्टीपल न्यूरॉन्स एट ए टाइम, सपोज दिस इज ए ऑलिगोडेंड्रोसाइट सेल, दिस इज इट्स न्यूक्लियस, नाउ इट कैन प्रोड्यूस माइलिन हियर ऑल्सो, इट कैन माइलिन, इट कैन प्रोड्यूस माइलिन हियर ऑल्सो. इट कैन प्रोड्यूस माइलिन हियर ऑल्सो, सो एट ए टाइम इट कैन प्रोड्यूस माइलिन अराउंड मैनी एक्सॉन्स. आंसर इज फोर्थ. नेक्स्ट सीरम कैन बी बेस्ट डिफाइंड एज, सीरम इज ब्लड प्लाज्मा विदाउट ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर्स, द सिंपल डेफिनेशन ऑफ सीरम इज दिस ओनली. थर्ड नेक्स्ट द स्ट्रक्चर्स विच कैनॉट बी ऑब्जर्व इन ट्रांसफर सेक्शन ऑफ नॉर्मल ब्लड वेसल, तो ब्लड वेसल में क्या नहीं देखने को मिल सकता है, कोलेजन एंड इलास्टिन फाइबर्स बिल्कुल दिख सकते हैं, स्पिंडल शेप नॉन स्ट्रिएटेड सेल, ये स्मूथ मसल की सेल है, ये भी होती हैं, मल्टी न्यूक्लिएटेड स्ट्रिएटेड सेल्स हैं, ये स्केलेटल मसल में होती हैं जो नहीं मिलेंगी आप. तो आंसर इज फोर्थ. नेक्स्ट फॉर्म्ड एलिमेंट्स, फॉर्म्ड एलिमेंट्स में इरिथ्रोसाइट्स, ल्यूकोसाइट्स एंड प्लेटलेट्स, प्रोटीन नहीं आते इसमें. आंसर इज थ्री. नेक्स्ट स्मूथ मसल सेल्स, स्मूथ मसल सेल्स होती हैं यूनि न्यूक्लिएटेड और इनवॉलेंट्री,
यूनिन्यूक्लिएटेड, स्पिंडल शेप है, नॉन न्यूक्लिएटेड ये भी नहीं है, यूनिन्यूक्लिएटेड है एंड नॉन स्टेटेड है, ये ऑप्शन सही है, फोर्थ इज द करेक्ट आंसर, ठीक है ना, मल्टी न्यूक्लिएटेड नहीं होती. नेक्स्ट, सीलेटेड एपिथीलियम इन द किडनी, ये मिलेगी कलेक्टिंग डक्ट्स के अंदर, और कोई नहीं है किडनी के अंदर. नेक्स्ट, डेंस इरेगुलर कनेक्टेड टिश्यू आर मेनली इन्वॉल्व इन, डेंस इरेगुलर कनेक्टेड टिश्यू जो होते हैं वो बना देते हैं शीथ, ऑर्गन के अराउंड एक प्रोटेक्टिव कवर बना देंगे, लेकिन वो कनेक्टिंग बोन विद बोन, बोन को बोन से जोड़ने वाला स्ट्रक्चर होता है लिगामेंट, वो डेंस इरेगुलर का बना होता है. बोन विद मसल, ये टेंडन होता है, ये भी डेंस इरेगुलर का बना होता है. प्रोवाइडिंग शेप एंड प्रोटेक्शन ऑफ वेरियस ऑर्गन, ये डेंस इरेगुलर का फीचर है, स्टोरेज नहीं करता है, तो ये आंसर हो गया फोर. नेक्स्ट, द फंक्शन प्राइमरीली नॉट परफॉर्म्ड बाय बोन्स, तो बोन्स का काम होता है फैट को स्टोर करती है येलो बोन मैरो. प्रोवाइडिंग साइट फॉर अटैचमेंट ऑफ मसल, यस. प्रोडक्शन ऑफ फॉर्म्ड एलिमेंट्स ऑफ ब्लड, यस. ये आयरन और कॉपर का स्टोरेज नहीं करती, तो आंसर इज थ्री. नेक्स्ट, मैच द फॉलोइंग सेल्स एंड स्ट्रक्चर विद देयर अप्रोप्रिएट लोकेशन. देखिए टाइट जंक्शन प्रेजेंट है गैस्ट्रिक म्यूकोसा में, फाइब्रोब्लास्ट सेल्स प्रेजेंट होती हैं, ये प्रेजेंट होती हैं लिगामेंट्स में क्योंकि कॉलेजन बना के देती हैं. स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथीलियम, ये होती है बकल कैविटी में. स्पर्मेटोजेनेसिस, ये जर्मिनल एपिथीलियम है जो कि होती है क्यूबॉइडल. नेक्स्ट, फ्लैट सेल्स विद इरेगुलर सेल बाउंड्रीज, ये है कौन सी, स्क्वैमस एपिथीलियम. ये प्रेजेंट होती है ब्लड वेसल की अंदर वाली लाइनिंग में, वास्कुलर एंडोथीलियम कहलाती है. बाकी सब जगह पर ये दूसरी जगह पर दूसरी तरह की एपिथीलियम है. वास्कुलर एंडोथीलियम, इट इज द एंडोथीलियम ऑफ ब्लड वेसल्स. आंसर इज टू. नेक्स्ट, द टिश्यू विच प्रोवाइड प्रोटेक्शन अगेंस्ट मैकेनिकल एंड केमिकल स्ट्रेस, ये होता है स्ट्रेटिफाइड एपिथीलियम. सिंपल कभी नहीं करेगा ये काम, ये कभी नहीं करेगा काम, ये वाला काम कर देगा. थर्ड, द एपिथीलियम विच इंक्रीज सरफेस एरिया फॉर एब्जॉर्प्शन, ये प्रेजेंट होती है गॉल ब्लैडर में. गॉल ब्लैडर एक इस तरह का स्ट्रक्चर है विच हेल्प्स इन एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर फ्रॉम डाइल्यूट बाइल. सो दिस इज द राइट आंसर. नेक्स्ट, फीमेल यूरिथ्रा, इट इज सिंपली लाइंड बाय स्ट्रेटिफाइड क्यूबॉइडल एपिथीलियम, देर इज नो अदर ऑप्शन. आंसर इज थ्री. नेक्स्ट, द रेट ऑफ मेटोटिक डिविजन विच विल बी द हाइएस्ट, तो ये एपिथीलियम से डिराइव स्ट्रक्चरों में सबसे ज्यादा होगी. टेंडन में कनेक्टिव टिश्यू, कॉम्पैक्ट बोन में कनेक्टिव टिश्यू, ये भी कनेक्टिव टिश्यू, तो ये है एपिथीलियल टिश्यू, एक्सोक्राइन ग्लैंड्स की डक्ट्स. यहां पर रेट ऑफ माइटोटिक डिवीजन हाईएस्ट होती है. नेक्स्ट, एपिथीलियम टिश्यू डेवलप्स फ्रॉम, इट डेवलप्स फ्रॉम ऑल द थ्री जर्म लेयर्स, एक्टोडर्म, मेसोडर्म एज वेल एज एंडोडर्म, द ओनली टिश्यू. नेक्स्ट, हेयर्स रूट आर यूजली एसोसिएटेड विद, दीज आर एसोसिएटेड विद सीबेशियस ग्लैंड. सपोज दिस इज ए हेयर रूट एंड दिस इज सीबेशियस ग्लैंड, दिस इज सीबेशियस ग्लैंड. दिस इज हेयर रूट. It produces oily secretions. So answer is three. Next, cilia are motile and contractile. They help in transportation. Answer is three. Next, eosinophilia. Eosinophils are involved in allergic reaction as well as they protect the body from parasitic infection. So answer is one. Next,
the cells not involved in phagocytosis. These are the eosinophils, which are involved in parasitic infection as well as in allergic reactions. Next, lymph differs from blood in having more lymphocyte, yes, less lymphocyte, no, less salt concentration, no, because salt concentration is equal, more neutrophil, it is also incorrect, so it is more lymphocyte, answer is 1. Next, blood is a type of, it is simple liquid connective tissue. Next, basement layer is absent, basement layer transitional epithelium nahi milti, otherwise it is found in all type of epithelium. Next, epithelial cells are nourished by, they are nourished by the underlying connective tissue elements, answer is 1. Next, one of the abundant cell in the loose connective tissue, these abundant cells are fibroblast cells, which produces fibers, which fibers? Protein fibers, collagen, elastin and all, so answer is 3. These cells are number 2 cells, these cells are number 3 cells, these cells are number 4 cells, so this is number 1, this is number 2, this is number 3 and this is number 4, so answer is 3. Next, the A is the branch protein filament, it is a reticular protein filament which is the branch protein filament, most commonly seen, it is seen in dense irregular, no, collagen tendinous, it is also no, it is elastic, it is elastic, it is branch protein fiber and it is found in areolar tissue, the answer is 2. Next, the articulating surface of bones in synovial joints are protected by outermost covering. The outermost covering hoti hyaline cartilage ki. Cartilaginous covering hoti is. Answer is 3. Next, muscles are linked with bones with the help of. These are associated. Muscles kiske saath judi rehti hain? Bones ke saath. Kiski help se judti hain? Tendons. Tendons bane hote hain kiske white fibrous connective tissue ke. To answer is 141 mein answer is 2. Next, adipocyte in adult are characterized by presence of, adipocyte cells jo hoti hain unke andar ek large size vacuole hoti hai jo fat ka storage karti hai aur corner nucleus hota hai, answer is 3. Next, which of the following are referred as protocaudates, simple caudates ko protocaudates keh dete hain apan, ye dekho ye to fish hai, ye nahi ho sakta, ye pavo hai, पीकॉक ये नहीं हो सकता, शार्क ये नहीं हो सकती, तो सिंपल आंसर इज नंबर 1 डॉलियोलम, एसिडिया एंड एम्फियोक्सस, दीज आर प्रिमिटिव कॉर्डेट्स, दे आर इंक्लूडेड इन प्रोटोकॉर्डेट्स. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट रिलेटेड विद लूज कनेक्टिव टिश्यू, लूज कनेक्टिव टिश्यू में क्या नहीं मिलेगा, इट मोस्टली प्रोवाइड सपोर्ट टू एपिथिलियल टिश्यू, यस, these have fibroblast cells, yes, macrophages, yes, and mast cells also, correct, fibers and fibroblasts are arranged in compact form mein nahi hote, cells of this tissue can store fat, yes, so this is incorrect, answer is 3. Next, among which of the following a bacterial infection would most likely to increase phagocytic activity kahan badhegi, jahan pe macrophages hongi, to macrophages dense regular mein nahi milti, एडिपोसाइट सेल के अंदर वहां पे कोई फेगोसाइटिक एक्टिविटी नहीं होती, ट्रांजिशनल एपिथेलियम सेल में भी फेगोसाइटोसिस नहीं होता, तो आंसर है एरियोलर टिश्यू जहां पे मैक्रोफेजेस प्रेजेंट होती हैं, आंसर इज 4. नेक्स्ट, अमंग सेलेक्ट द इनकरेक्ट मैच, देखिए मोनोसाइट हिपेटिक सिक्रेशन हिपेरिन सिक्रेशन नहीं करते, लिम्फोसाइट एंटीबॉडी फॉर्मेशन करती हैं, इओसिनोफिल एलर्जिक रेस्पॉन्स पार्टिसिपेट करती हैं, न्यूट्रोफिल फेगोसाइटोसिस करती हैं, तो आंसर इज 1, 146 में आंसर इज 1. नेक्स्ट, द इनएबिलिटी टू एब्जॉर्ब डाइजेस्टेड न्यूट्रिएंट, डाइजेशन का काम हो रहा है एलिमेंट्री कैनाल में, स्मॉल इंटेस्टाइन में, वेयर द लाइनिंग इज मेड बाय ब्रश बॉर्डर्ड कॉलमनर एपिथेलियम, अगर वो डैमेज हो जाएगी तो एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाएगा, तो आंसर इज 2. नेक्स्ट, कंसिडर द फॉलोइंग
leukocytes, acidophils, basophils, neutrophils, monocyte and lymphocyte, arrange these leukocyte in order to their decreasing DLC. DLC means differential leukocyte count. Decreasing order mein jamana hai. सबसे ज्यादा कौन सी होती है? न्यूट्रोफिल नंबर वन पे ये हो गया, ठीक है. उसके बाद होती हैं कौन सी सेल होती हैं? दे आर नोन एज लिम्फोसाइट्स. देन कम्स मोनोसाइट्स, देन कम्स इओसिनोफिल्स और लास्ट में बेसोफिल्स. ये सीक्वेंस सेट करना पड़ता है. नेक्स्ट, which of the following tissue covers moist surface of the buccal cavity and pharynx? This is stratified squamous epithelium, which are replaced on every third day. Next, epithelial tissue is distinguished from connective tissue, muscular tissue and nervous tissue by presence of its. So epithelial cells ke andar kya hota hai? Contractibility nahi hoti, basement membrane hoti hai. Ye एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स नहीं होता, एबिलिटी टू कैरी एक्शन पोटेंशियल ये भी नहीं होती, तो आंसर इज 4. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग टाइप ऑफ कनेक्टिव टिश्यू इज मिसमैच विद दिस मैट्रिक्स? एरियोलर, इट इज लूज पैक्ड मैट्रिक्स ऑफ प्रोटीन फाइबर्स, यस. बोन मिनरलाइज मैट्रिक्स, यस. कार्टिलेज हाईली वास, दिस इज रॉन्ग, तो आंसर इज 3. नेक्स्ट, which are the when cardiac muscle cell are damaged, तो क्या होगा? उसकी जगह पे connective tissue के elements develop हो जाते हैं, तो answer is 1. Next, unipolar neuron, इसके अंदर सिर्फ एक axon होता है, dendrite इसमें नहीं होता. Neurites, neurites में include होता है बहुत, axon and dendrite, वो गलत हो जाएगा. Two dendrites, dendrite ही नहीं होते उसमें, तो answer is there is presence of only one axon. The answer is 1. Next, which of the following structure is not made up of dense irregular connective tissue? Dense irregular connective tissue, it forms the sheaths around various organ, which helps in maintaining the shape. Shape ko maintain karne mein, protect karne mein help karta hai. To pericardium hai, it is around heart, yes, wahan hota hai. Pleura around lungs, wahan pe bhi hota hai. Renal capsule kidney ke bahar, wahan pe hota hai. Lekin ye ligament hai, yahan pe regular hoga, irregular nahi hoga. Apan pooch rahe hain irregular ka, to answer ho jayega 3. Next, intervertebral disc. This is the disc which is present in between the two adjacent vertebra. It is made up of tough fibrous cartilage. It is not flexible. The answer is 1. Next, glandular epithelium is a specialization of. Glandular epithelium kiske specialization se banti hai? It is made up of both columnar as well as cuboidal epithelial cells. They are modified to form, you know, glands, single cell or unicellular glands. Answer is 4th. Next, which type of tissue changes the diameter of blood vessel? It is simply smooth muscles, which are included in muscular tissue. Next, cartilage tissue generally show to heal following an injury because slow to heal. Why it is slow to heal? Because it is avascular, blood supply nahi hoti, isliye healing bahut slow ho jati wahan pe. This is the only reason which is correctly mentioned over here for this. Next, blood platelets present in the blood of mammals. Platelets are feature of only mammals. In rest of the animals, they are found as spindle cells. It is a feature of mammals. Answer is 4th. Next, nails, horns, hooves, these are the elements of exoskeleton among mammals, and these are derivatives of epidermis. Ye sare ke sare protective devices hain, जो कि किसका फीचर है? मैमल्स की सरफेस का, बॉडी सरफेस का. एपिडर्मिस के डेरिवेटिव्स होते हैं. आंसर इज 1. नेक्स्ट, द टर्म लैक्यूना,
विथ रेफरेंस टू बोन डिनोट्स, देखिए ये एक सेल है, बोन की सेल, इस बोन की सेल के सराउंडिंग में दिस स्ट्रक्चर इज लैक्यून, दिस इज ऑस्टियोसाइट सेल, अब ये पूछ रहे हैं द टर्म लैक्यूना विद रेफरेंस टू बोन कॉन्सेंट्रिक रिंग्स विच ऑस्टियोसाइट्स आर अरेंज, ये रिंग्स जो होती हैं ये लैक्यूना नहीं है, ये बोल रहा है कॉन्सेंट्रिक रिंग्स, इस तरह की रिंग्स होती हैं बोन के टीएस को देखने पे इस तरह की रिंग्स नजर आती हैं, ये लैक्यूना नहीं है। द स्पेस हाउसिंग ऑस्टियोसाइट, ये स्पेस है जो कि ऑस्टियोसाइट को सराउंड करता है, तो आंसर इज टू, प्रोटोप्लाज्मिक कनेक्शन नहीं है, ऑब्लिक कैनाल्स नहीं है, तो आंसर इज सेकेंड। नेक्स्ट मैच द कॉलम, स्मॉलेस्ट आरबीसी ये होती है मस्क डियर में, हेवर्सियन कैनाल इट इज यूनिक फीचर ऑफ लॉन्ग बोनल्स बोन्स ऑफ मैमल्स, एस्ट्रोसाइट्स ये कहाँ प्रेजेंट है, ब्रेन में, ब्लड ब्रेन बैरियर बनाती हैं, पेरियोस्टियम ये बोन का एनवलप है, और एपेंडाइमल सेल्स ये ब्रेन के अंदर जो कैविटीज होती हैं जिसको अपन बोलते हैं वेंट्रिकल्स उसको लाइन करती हैं, तो ये सही मैचिंग है इसकी। नेक्स्ट द गिवन डायग्राम ऑफ टीएस ऑफ कार्टिलेज आइडेंटिफाई ए एंड बी, वन इज कॉन्ड्रोसाइट सेल एंड बी इज कॉलेजन, दिस इज ए, ए इज कॉलेजन, बी इज कॉन्ड्रोसाइट, दिस इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन। नेक्स्ट मैच द फॉलोइंग पैथोजन, पैथोजेनिक प्रोटोजोन विद द डिजीज कॉज बाय देम, नोजिमा इट कॉजेज पैब्रीन इन सिल्कवॉर्म, लीशमानिया डोनोवानी इट कॉजेज काला आजार, ट्राइकोमोनास वेजिनालिस इट कॉजेज ल्यूकोरिया, ट्रिप्नोसोमा इट कॉजेज स्लीपिंग सिकनेस, दिस इज द करेक्ट मैचिंग। नेक्स्ट मैक्रोन्यूक्लियस इन सीलिएट्स, देखिए पैरामीशियम का मैक्रोन्यूक्लियस मेटाबॉलिक एक्टिविटीज को कंट्रोल करता है और माइक्रोन्यूक्लियस रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करता है, तो यहाँ पर पहला आएगा मेटाबॉलिज्म और दूसरा आएगा रिप्रोडक्शन, और ये सही से ऑप्शन फोर तो मेंशन किया हुआ है, तो आंसर इज फोर। नेक्स्ट द टोटिपोटेंट सेल ऑफ नेडेरियंस, दीज आर इंटरस्टिशियल सेल्स विच कैन गिव राइज टू द एंटायर बॉडी एंड हेल्प इन रिजनरेशन प्रोसेस, कोलोब्लास्ट दीज आर द सेल्स विच हेल्प इन अटैचमेंट इन टीनोफोर्स, these are the nidoblasts which are found in nidarians which are helpful in anchorage in attack and defense, archaeocyte these are found in sponges, so answer is 2. Next corals, these are found by anthozoans, these are marine nidarians, these are marine nidarians anthozoans. Anthozoans बनाते हैं corals को, आंसर इज फोर। बायोल्यूमिनेसेंस, देखिए एनिमल्स जब लाइट एमिट करते हैं तो अपने प्रे को अट्रैक्ट करने के लिए करते हैं, आप इस स्टेटमेंट को याद रखिएगा, तो ये आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट टीनिया सोलियम लिव्स इन इंटेस्टाइन ऑफ मैमल, वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट इट्स पैरासिटिक अडेप्टेशन, एनरोबिक रेस्पिरेशन इट इज ए पैरासिटिक अडेप्टेशन, सूडोमेटामेरिज्म इट इज नॉट ए पैरासिटिक अडेप्टेशन इट इज जस्ट ए फीचर, एलिमेंट्री कैनाल नहीं होती तो बॉडी की सरफेस से न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब कर लेता है होस्ट की बॉडी से, प्रेजेंस ऑफ बोथ मेल एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन ये रिप्रोडक्शन की कैपेसिटी को इंक्रीज कर देते हैं, लेकिन ये किसी तरह से हेल्प नहीं करता, तो आंसर इज टू। नेक्स्ट इन स्पाइट ऑफ बींग एन एंडोपैरासाइट एलिमेंट्री कैनाल इज कंप्लीट इन, तो ये एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट होती है एस्केरिस में, राउंड वर्म्स, बाकी ये प्रोटोजोन है इसके अंदर इनकम्प्लीट एलिमेंट्री कैनाल, यहां पे एलिमेंट्री कैनाल होती नहीं है, तो आंसर इज थ्री। नेक्स्ट द मेन फंक्शन ऑफ हीमोलिम्फ इन कॉकरोच, ये क्या काम करता है, न्यूट्रिएंट्स का डिस्ट्रीब्यूशन, दैट्स ऑल। नेक्स्ट
मेटामेरिक सेगमेंटेशन इज एब्सेंट इन विच ऑफ द फॉलोइंग एनिमल ग्रुप्स, मेटामेरिज्म कहां नहीं है, लीचेज में है, कॉकरोचेज में है, फिशेज में है, फ्रॉक्स में है, अर्थवर्म में है, कॉकरोचेज में है, फिशेज में है, लोकस्ट में है, इंसेक्ट है, वेलवेट वर्म इसमें है, लीचेज में है, फिशेज में है, एकॉर्न वर्म ये है, बैलेनोग्लॉसस। इसमें नहीं होता, तो आंसर इज फोर्थ। नेक्स्ट, बोन्स आर स्ट्रॉन्ग एंड हार्ड ड्यू टू डिपोजिशन ऑफ कैल्शियम सॉल्ट इन इंटर सेलुलर स्पेसेस, मैट्रिक्स के अंदर होता है, दीज आर इन मैट्रिक्स। नेक्स्ट, कॉन्ड्रोइटिन सॉल्ट प्रेजेंट इन कार्टिलेजेस आर डेरिवेटिव, दीज आर पॉलीसेकेराइड्स, कॉन्ड्रोइटिन सल्फेट म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स। नेक्स्ट, फाइबर फ्री मैट्रिक्स इट इज फाउंड इन ब्लड ओनली, देयर आर नो फाइबर्स, रेस्ट ऑफ देम दे आर प्रोवाइडेड विद कॉलेजन एंड अदर फाइबर्स। नेक्स्ट, द मोस्ट अबंडेंट टिश्यू इन आवर बॉडी इट इज कनेक्टिव टिश्यू विच इज फाउंड इन द फॉर्म ऑफ यू नो ब्लड एंड बोन्स। नेक्स्ट, डेंस इरेगुलर कनेक्टिव टिश्यू फॉर्म्स, ये डेंस इरेगुलर बॉडी के ऑर्गन्स को प्रोटेक्शन देता है, शेप प्रोवाइड कराने के लिए शीत कवर बना देता है। आंसर इज टू। नेक्स्ट, पेरिस्टाल्सिस इज कैरिड आउट विद द हेल्प ऑफ, पेरिस्टाल्सिस इज कैरिड आउट विद द हेल्प ऑफ स्मूथ मसल्स एंड दे आर अंडर कंट्रोल ऑफ ऑटोनोमिक न्यूरल सिस्टम। आंसर इज फोर। नेक्स्ट, द नॉर्मल प्रोसेस ऑफ बोन फॉर्मेशन इट इज कॉल्ड एज ऑसिफिकेशन, डिपोजिशन ऑफ मिनरल इज मिनरलाइजेशन, फॉर्मेशन ऑफ कार्टिलेज इज कॉन्ड्रोजेनेसिस, डिपोजिशन ऑफ कैल्शियम इज कैल्सिफिकेशन, ऑसिफिकेशन इज द करेक्ट डिस्क्रिप्शन। नेक्स्ट, द प्रोसेस ऑफ ब्रेकडाउन ऑफ ब्लड पिगमेंट आफ्टर डिस्ट्रक्शन ऑफ इरिथ्रोसाइट इज कंप्लीटेड इन, इट इज कंप्लीटेड इन लिवर, इट इज स्टार्ट्स इन स्प्लीन बट इट इज कंप्लीटेड इन लिवर, तो करेक्ट आंसर इज टू। थैंक यू स्टूडेंट्स।